वेलकम सर, अभी हमारा वेबिनार जो है स्टार्ट होगा। अभी से दीदी आप हैंडल करेंगे आपको। प्रणाम भाई। हाँ এবারের মতন এবারও আমরা আমাদের ওয়েবিনার শুরু করছি। আমাদের ওয়েবিনারের শিরোনাম হচ্ছে জাপানের কথা। আজ আমাদের খুবই সৌভাগ্য যে আমরা আমাদের সাথে পেয়েছি আমাদের গুরু, আমাদের দাদা সুবোধ পাটনায়ককে। আমাদের সাথে আছেন, তার হয়ে বলার তো কিছু নেই, আপনারা সকলেই জানেন। তবুও শুরুতে আমরা একটুখানি তার ইতিহাস আপনাদের কাছে তুলে ধরার চেষ্টা করেছি। আমাদের সাথে আজকে আছে আমাদের কথক পারফরমেন্স রেপার্টায়ারের শিলাদিত্য বড়াল, প্রশান্ত ভট্টাচার্য, রাজর্ষি চক্রবর্তী, শুভজিৎ মল্লিক, সোমনাথ পাল। আর আমাদের এই পুরো কর্মকাণ্ডের পিছনে পিছনে যে কাজ করছে, টেকনিক্যাল ব্যাপার স্যাপার গুলো যে দেখছে, সে হচ্ছে সুমিত শ্রেষ্ঠা। ও একদম শেষে সবার সামনে আসবে, আমাদেরকে বলেছে, ছোট্ট ছেলে, ও পুরো টেকনিক্যাল কাজগুলোই ও করছে। ভাই বা স্যার, আমাদের আজকের যে আলোচনার বিষয় তা হচ্ছে, আপনি জানেন যে আমরা থিয়েটার করা মানে এটা বুঝি না যে একটা প্রোডাকশন তৈরি করে মঞ্চে তুলে দেওয়া। আপনার কাছ থেকেও আমরা সেটা শিখিনি, আমরা শিখেছি পুরো জীবন চর্চার মধ্যে দিয়ে, সারা দিনের কর্মকাণ্ড বা ছোট থেকে বড় হয়ে ওঠার মধ্যে দিয়ে যে গঠন তৈরি হয়ে ওঠে, যে মনন তৈরি হয়, তার থেকে যে নাট্য তৈরি হয়, সেই রকমই একটা পদ্ধতি। তো সেইখান থেকেই আমরা আপনাকে কিছু প্রশ্ন না স্যার, প্রশ্ন করার দৃষ্টতা আমাদের নেই, ক্ষমা করবেন। আমরা কিছু মানে আমাদের কিছু প্রশ্নই জিজ্ঞাসা তৈরি হয়েছে, আমরা কোয়ারিজ করছি না, কিন্তু আমাদের জিজ্ঞাসা গুলো মেটানোর জন্য আজকে আপনাকে আমাদের মধ্যে ডেকেছি, আর তার সাথে সবাই যাতে জানতে পারে সেইখান থেকেই। আপনি আমাদের প্রথমে একটুখানি বলুন যে একদম একদম শুরুর শৈশব কেমন ছিল আপনার, মানে বচপন হাই ওয়াজ ইওর চাইল্ডহুড, এখান থেকেই যদি একদম শুরু করেন তাহলে আমরা একটু আমাদেরও বুঝতে সুবিধা হবে যে কোথা থেকে আপনার আজকে থিয়েটারটা উঠে এসেছে। মিউট স্যার, মিউট, আপনার মিউট আছে স্যার। হ্যাঁ, পহলে কেপিআর কো বহুত বধাই কি ইস করোনা পিরিয়ড মে জব সব লোক শান্ত রহতে হ্যাঁ লেকিন কলাকার লোক শান্ত নহীঁ রহতে হ্যাঁ নহীঁ রহ পায়েঙ্গে ইসকো প্রমাণ দিয়া হ্যায় আর ইসি বীচ মে নাটক প্রস্তুতি ভি কিয়া আর বহুত সারে কুছ কিয়া আর ইস করোনা নে ইয়ে অ্যাকচুয়ালি এক বুদ্ধি হমকো দিয়া হ্যায় এক এনলাইটমেন্ট হুয়া হ্যায় কি হম আজ কে জমানে কা ইয়ে ইলেকট্রনিক্স মিডিয়াম কো ভি হমারে ফেভর মে ক্যাসে ইস্তেমাল কর সকতে হ্যায় আর ইস বুদ্ধি কো হম জারি রখেঙ্গে চাহে করোনা চলে যায় লেকিন হমকো অভি পতা হো গয়া কি হম দূর দূর মে রহকে ভি ইস মাধ্যম সে কভি না কভি জেসে টেলিফোন মে বাতচিত হো রহা থা ওয়ান টু ওয়ান অভি এক হম আড্ডা বনা সকতে হ্যায় গপ মার সকতে হ্যায় আলোচনা কর সকতে হ্যায় আর ইসকা ভি হম ডকুমেন্টেশন কর সকতে হ্যায় ইসকো রেকর্ড কর সকতে হ্যায় আর ইসকো কপি ভি রখ সকতে হ্যায় ইয়ে এক মেরে লিয়ে ইয়ে এক মেরা এক আবিষ্কার জেসা লাগা কি হম তো পারম্পরিক মানতে হ্যায় সব কুছ চিজ কো তভি ভি অভি কা জমানে কে লিয়ে এক ইউজফুল মিডিয়াম হ্যায় আর ইস মিডিয়াম কা জো কেপিআর নে অভি তক বহুত সারে লোগোঁ কো বাতচিত করনা শুরু কিয়া হ্যায় আর মুঝে বুলায়া হ্যায় ইসিলিয়ে হমকো বহুত খুশ লাগ রহা হ্যায় ক্যোঁকি ইয়ে হামারা পরিবার হ্যায় ইয়ে হামারে ভিতর কোই গেস্ট আর হোস্ট কা তো বাত নেই হ্যায় লেকিন হম সব বাত নেই কর পাতে হম জব জাতে হ্যায় তো কভি ফেস্টিভাল মে জাতে হ্যায় তো সব লোগ ইধর উধর ঘুম কে কাম পে ব্যস্ত রহতে হ্যায় আর কোই তাত্ত্বিক আলোচনা কে লিয়ে কোই আম বাতচিত কে লিয়ে কভি সময় নেই হোতা তো ইয়ে এক আচ্ছা হুয়া আচ্ছা লাগা মুঝে অভি তোমারা জো প্রশ্ন আয়া হ্যায় কি বচপন কা বাত হ্যায়
मेरा बचपन एक्चुअली एक बिखरा हुआ बचपन है इन ए वे कि हमारा बहुत स्थान परिवर्तन हुआ। मेरे पिताजी वेटनरी सर्जन थे और माताजी हाई स्कूल टीचर थे, साइंस टीचर थे जो रिटायर्ड किए हेडमिस्ट्रेस बन के। ये दोनों का पहले का जीवन में उनका साधुता इतना रहा कि उनको सरकार ने जानबूझ के गरीब लोगों के पास जाने के लिए सोचा। और मेरा जन्म हुआ गंजाम जिला में छत्रपुर बोल के जगह पे। देन वी वर ट्रांसफर टू नबरंगपुर, ये कोरापुट जिला पहले था बहुत बड़ा, उसका नबरंगपुर बोल के एक छोटा टाउन था, वहां पे हमारा गया। तो मेरा जीवन का पहला स्मरण जो है वो मेरा नबरंगपुर का स्मरण है। और उसके बाद हमारा फिर से ट्रांसफर हुआ गंजाम जिले में और भी एक छोटा शहर में सोरोडा बोल के, जहां पे मैं पढ़ाई शुरू किया। वही सोरोडा में ही हम मंच क्या है उसका आविष्कार किया, क्योंकि हमने यूपी स्कूल में पढ़ाई किया और वहां पे मुझे पहला मेरा जीवन का मैथमेटिक्स में फास्ट होने का प्राइज मिला। तो उसमें थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा बच्चों के लिए, मैं तो क्लास वन टू में, क्लास वन नहीं पढ़ के दो में एडमिशन लिया था, तो 5-6 साल के बच्चों के लिए जो छोटा छोटा स्पोर्ट्स होता है उसमें भाग लिया था। उसमें एक में मेरा प्राइज था और मैथमेटिक्स के लिए प्राइज था। ये दोनों के लिए हमें मंच में बुलाया गया और उस समय एक गेस्ट के पास से मैं लिया, तो मुझे लगा कि अरे एक जगह होता है जिसको मंच बोलते हैं और वहाँ पे ड्रामा जैसा कुछ होता है, बहुत लोग सामने रहते हैं और ऐसा फंक्शन होता है। तो वहीं पे माय मदर वाज ए वेरी गुड आर्टिस्ट, वो बहुत अच्छे वोकल आर्टिस्ट थे और उनके थोड़े साल के पहले ही उनका जब शायद 18-20 के अंदर होते होंगे, तब ऑल इंडिया रेडियो में लाइव ब्रॉडकास्ट ही होता था, कोई रिकॉर्डिंग सिस्टम नहीं था। तब भी इन्होंने भी बी हाई का आर्टिस्ट थे ओडिसी वोकल में, तो इसीलिए हम उसी कला का कुछ स्रोत हमारे पास आया है, मैं अभी भी सोचता हूँ। और उन्होंने जो वेटनरी का जो मॉडल है ना, जहाँ पे सब गाय ये सब आते हैं चेक करने के लिए, वहां पे जो शेडिंग होता है, शेडिंग का एक पार्श्व में एक सीमेंटेड स्पेस होता है जहाँ पे डॉक्टर बैठता है, उसके सामने बाली जैसा कुछ सैंड जैसा जगह पे, और वहां पे उनके जंतर केज उनको भर्ती करने के लिए वो वहां पे फिक्स रहता है। वही वो पोर्टेबल भी हो सकता है, निकाल भी सकते हैं। तो माय मदर विजुअलाइज्ड कि ये एक मंच हो सकता है जहां पे वेटनरी सर्जन बैठते हैं और ये जो बाली का एरिया में दर्शक बैठ सकते हैं। तो उन्होंने साड़ी वगैरह सब लेके, क्योंकि वो तो कटक में पढ़े थे, वहां पे अन्नपूर्णा वगैरह देखे थे, तो इन्होंने साड़ी को प्रोशिमियम जैसा पर्दा डाल के एक सामना बनाया और हरिश्चंद्र उपाख्यान बोल के एक छोटा सा नाटक इन्होंने लिखा। और वहां का कॉलोनी के अंदर जितने बच्चे थे और वहां नजदीक में बीडीओ जो ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिस का भी कैंपस था, उनका भी कुछ बच्चे मिला के वहां पे नाटक किया, उसका अभ्यास किया। उसमें मैं जो हरिश्चंद्र को जो अभिशाप देते हैं, जो विश्वामित्र जो बोलते हैं ना, जो मांगते हैं उनको दान मांगते हैं, वो कैरेक्टर मैंने किया था। तो वो था मेरा बचपन का पहला और पहला स्पर्श मंच के साथ। तब मुझे 5 साल, मतलब 1970 का मैं बात कर रहा हूँ, तब मैं इसको देखा। लेकिन उसके बाद हमारा बचपन कंसंट्रेट किया हमारे पढ़ाई के ऊपर, यही है हमारा पहला फाउंडेशन। सर प्ले, कौन सा प्ले खेलते थे आप बचपन में? वही प्ले जो हरिश्चंद्र उपाख्यान, हरिश्चंद्र के विषय प्ले,
मतलब गेम, गेम कौन सा गेम खेलते थे? हाँ, गेम जो होता था बहुत बचपन का जो गेम होता था, एक स्पून को बैलेंस में रखना है, उसके ऊपर नींबू रहेगा, तो हाँ दस मीटर के थोड़ा डिस्टेंस को जाना पड़ेगा, कहीं पे गिराना पड़ेगा, और दूसरा भाग के जाओ और वहां पे एक प्लस करने के लिए कुछ गणित दिया गया था, उसको खत्म करके फिर वापस आओ। ऐसा दो तीन स्पोर्ट्स में मैंने भाग लिया था, लेकिन धीरे धीरे मेरे जब थोड़ा एज ज्यादा बढ़ा और क्लास 6 7 जब हुआ, तब मुझे फुटबॉल देखने को मिला, आई बिकेम अट्रैक्टेड। देन 8th 9th 10th आई गॉट इन टू फुटबॉल, आई बिकेम ए स्टेट प्लेयर। आई गॉट इन टू खो-खो, आई बिकेम ए खो-खो स्टेट प्लेयर, एंड आई वॉज ऑल्सो टेकिंग पार्ट इन सम रन एंड थ्रो और जंप, ये तीन स्पोर्ट्स में भी मैंने भाग लिया था। लॉन्ग जंप, हाई जंप मेरा ज्यादा नहीं हो रहा था, लेकिन लॉन्ग जंप मेरा अच्छा हो रहा था, तो ऐसे स्पोर्ट्स में भी मैंने भाग लिया। सो दैट इज हाउ आई वॉज कंटेस्टिंग एज ए ऑलराउंड बेस्ट स्टूडेंट इन माई क्लास 10 इन खुर्धा। सर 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 हाउ वाज सर इज स्टूडेंट लाइफ? मैं मतलब आपका स्टूडेंट लाइफ कैसा था, आपका रूटीन कैसा था, पूरा दिन का रूटीन कैसा था पढ़ाई के लिए, वो सब जानना है। माई अटैचमेंट टू बुक्स वॉज फ्रॉम वेरी चाइल्ड। मेरा जब याद भी नहीं है, मेरे माता जी पिताजी बोलते थे कि मुझे एंगेज रखने का इन्होंने एक तरीका निकाले थे, कि उस समय हमारे घर में सोवियत रसिया बोल के, क्या सोवियत लैंड बोल के पत्रिका आ रहा था, और दूसरा भी कुछ मैगजीन आ रहा था, तो उसमें बहुत छवि थे, बहुत पिक्चर्स थे, तो मुझे इतना सा किताब मेरे सामने रख दिया जाता था, तो मैं एक किताब का एक एक पेज जैसे पिताजी पढ़ते हैं ऐसे मैं निकाल के उस पिक्चर के साथ मेरा कनेक्शन में करता था, और कुछ रिएक्ट करता था, किसी को कुछ बोलता था, किसी को गुस्सा होता था, किसी को अच्छा नहीं लगता था, जल्दी जल्दी निकालता था, ऐसा कुछ होता था, ये मेरा पहला जो था, लेकिन किताब के साथ मेरा बंधन था। सो आई बिकेम ए गुड स्टूडेंट, आई वॉज ए वेरी गुड स्टूडेंट इन माई क्लास इन स्टूडियस पार्ट। और लेकिन ये जो क्लास 7 8 8 9 10th में जब मैं खुर्धा में आया, तब मैं स्काउट्स में भाग लिया, आई बिकेम ए स्काउट लीडर। मैंने गेम्स में तो था ही, और उस समय मैंने पहले बार हारमोनियम पकड़ा, और हारमोनियम में कैसे बजाते हैं सुर, इसको मैंने लर्न किया। सो आई ऑल्सो स्टार्टेड प्लेइंग हारमोनियम एट दैट टाइम। मेरा याद है कि मैं क्लास शायद सेकंड प्राइज मिला था मुझे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कंपटीशन में, एक ने वायोलिन बजाया था उन्होंने फर्स्ट लिया, और मैं हारमोनियम बजाया था इसीलिए सेकंड लिया था। तो ये सब एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, और एनुअल ड्रामा में हर समय पिताजी माताजी हमें पुश करते थे कि तुम जाओ उसमें भाग लो, कुछ भी हो। मैं बहुत छोटा छोटा रोल करता था, मेरा इतना मन ज्यादा नहीं रहता था। आई परहैप्स फ्रॉम दैट पीरियड आई वॉज मोर लाइक ए काइंड ऑफ लीडरशिप क्वालिटी, तो मैं किसी को मान के उसको नकल करके करना मेरे लिए थोड़ा तकलीफ होता था। तो ऐसे ही हमने बचपन में मेरा टाइम ऐसा जाता था कि सुबह उठो ट्यूशन, ट्यूशन के बाद फिर क्लास, क्लास के बाद फिर मैं बहुत इंटरेस्टेड था फुटबॉल के लिए, तो समय को बचाने के लिए लोग मेरे सार भी और मेरे क्लासमेट्स भी मेरे ऊपर हंसते थे, क्योंकि मैं जो दोपहर का जो क्या बोलते हैं रिसेस होता है ना, उस समय मैंने बूट और मोजा पहन लेते थे, जैसे कि मैं अभी अभी अंदर जाऊंगा फील्ड को, जो स्टड वाला बूट जो यूज होता है फुटबॉल में ही, उसको ही पहन के ही मैं बैठता था क्लास में आफ्टर दी रिसेस टाइम। तो 3 क्लास के खत्म होने के बाद मैं एकदम भाग के जाता था क्लासरूम से डायरेक्टली टू द फुटबॉल ग्राउंड। तो इसीलिए मैं फुटबॉल ग्राउंड में भी मैं असिस्टेंट कैप्टन जैसा मैं काम किया, क्योंकि जो 11th क्लास तो हमारे समय में था,
तो 11th क्लास में जो थे वो कैप्टन थे, वो गोलकीपर भी थे, हमसे भी अच्छा खेलते थे, मैं राइट इन में खेलता था। तो ऐसे ही मुझे अच्छा लगता था वो गेम, और गेम में इतना भागा दौड़ी और छोटे समय में ज्यादा भागा दौड़ी और ग्रुप डायनामिज्म के भीतर रहना, ये सब खत्म करके हमको फिर 6:30 बजे शाम तक घर में पहुंचना है और फिर पढ़ाई करना है। कभी कभी ट्यूशन होता था घर में आके, मैं बहुत देर में बाहर गया ट्यूशन के लिए, नहीं तो मास्टर जी हमारे घर में आते थे, बिकॉज आई वॉज हैविंग ऑल्सो 3 माई ब्रदर्स नेक्स्ट टू मी, तो हम भी ज्यादा फर्क नहीं था, माई नेक्स्ट ब्रदर इज ओनली 1 ईयर गैप, नेक्स्ट 2 ईयर्स गैप, तो हम सब नजदीक में थे पढ़ाई में। सो आई वॉज इन क्लास 9th, मतलब 7th में एक है, 5 क्लास में एक है, तो इसीलिए घर में पढ़ाई करने के लिए चार चार बच्चों के लिए एक मास्टर जी आते थे, तो शाम को आ जाते हैं तो मैं पढ़ाई होना है, नहीं तो फिर माता जी वापस चले आते हैं अपने स्कूल से, तो वो कभी कभी पढ़ाई चेक करते थे, नहीं तो फिर खाना पकाना ये सब में रहते रहते भी उन्होंने बोलते थे कि भाई जोर से पढ़ो, मुझे सुनाई देना चाहिए, तो इसीलिए उस समय में कुछ चीटिंग करना भी बहुत तकलीफ होता था, बहुत कम चीटिंग, चीटिंग करने के लिए मन होता था लेकिन कर नहीं पाते, तो ऐसा ही रात में फिर 9 बजे खाना खा के जल्दी सो जाना है, क्योंकि 6 बजे उठ के फिर ट्यूशन मास्टर को याद करना है। लेकिन ट्यूशन मास्टर लोगों ने हमको बहुत डांटे हैं, पिटाई नहीं किया लेकिन हमको क्या बोलते हैं, जो वाल में चौकी बसना है, जानते हो चौकी, ऐसे करके वाल में बैठना है खाली बहुत समय तक, ऐसे भी हमको दंड दिया है, और कान पकड़ के उठ बस करना, ये सब घर में ट्यूशन मास्टर जी के पास होता था देवता, क्योंकि हम पूरा का पूरा खत्म कर नहीं पाते कभी जो टास्क दिया है, क्योंकि टास्क को करने के लिए समय चाहिए, और उस समय बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वो जो 4 से 6 बजे जब हम खेलते थे सब उस समय कर देते थे, लेकिन हम जब जाते हैं, खेल तो खेल होता है 1.5 घंटा 2 घंटा, उसके बाद पूरा एकदम एग्जॉस्ट हो जाते थे, लेकिन उसके बाद फिर अड्डा मारना होता है 1/2 घंटा 1 घंटा, बहुत बहुत मस्ती होता था, बहुत क्या बोलते हैं उसको, जोक्स सुनाना और अपना घर के बारे में बातचीत करना, पिताजी माताजी के डांटने के बारे में बातचीत करना, और कल कैसे, ये सब अड्डा जैसा होता है ना, ऐसा होता था। तो ये रहा डेली लाइफ स्टूडेंटशिप का। और उसके बाद जब मैंने ISc पढ़ने लगा पूरी कॉलेज में, जीवन में पहले बार स्वाधीनता क्या है मैंने मुझे मिला, क्योंकि उससे पहले पूरा हम बंदी जीवन जैसा हमको शायद लगता था उस समय, क्योंकि पिताजी माताजी के पूरा आंखों के ऊपर थे हम सब पूरा का पूरा, और लेकिन जब मुझे जानबूझ के पिताजी बोले कि अभी देखो तुमको आगे इंजीनियरिंग या डॉक्टर होना है और साइंटिस्ट बनना है, तो इसीलिए तुमको बाहर जाके रहना अभ्यास करना है, तो इसीलिए तुमको हॉस्टल में दाखिल करेंगे, भुवनेश्वर में नहीं देंगे, ऐसा बोल के जबरदस्ती मुझे, मेरा कुछ भी मन नहीं था लेकिन मुझे जबरदस्ती मुझे लेके पूरी कॉलेज में भर्ती कर दिया, और अच्छा मार्क था 1st क्लास का, तो इसीलिए मुझे अच्छा सीट भी मिला जो कि नजदीक में है कॉलेज का, सबसे नजदीक वाला हॉस्टल में मुझे मिला, उसको नंबर 1 हॉस्टल बोलते हैं। तो उसी में लेकिन क्या हुआ, जीवन में पहले बार कोई नहीं है कुछ बोलने के लिए, जितना मर्जी सो जाओ कोई बोलने का नहीं है, जितना समय रात भर गप मारो कोई बोलने का नहीं है। उसी समय ही मैं पहले बार जीवन में सिनेमा देखने के लिए, सब लोग जाते हैं इसीलिए मैंने जाना शुरू किया, उसके बाद सिनेमा के जाल में हमने फंस गए, इतना फंस गए, जो भी करते हैं तो जोर से करते हैं, ऐसा हो गया कि उस समय स्क्रीन बोल के एक मैगजीन, मैगजीन ऑफ न्यूज़पेपर आता था 7 दिन में 1 बार, बॉम्बे में प्रिंट होता था, वो पूरी का ओनली एट द रेलवे स्टेशन इट वाज अवेलेबल, मैं जाके झट से शनिवार को लाता हूँ, और उसका मिडिल पेज में पूरा फुल स्केप होता है एक नया सिनेमा का पोस्टर, उसको लेके मेरे रूम का वॉल में लगाता हूँ, तो ऑलरेडी पूरा चक्कर लगाते लगाते पूरा भर्ती हो गया था मेरा रूम का वो पोस्टर में, और ये पोस्टर जब खत्म होता है तो पहला वाला पोस्टर पुराना हो गया, तो उसको निकाल के फिर दूसरा वाला,
ऐसा ऐसा हो जाता था कि इंडिया में कहां पे क्या हो रहा है सिनेमा का चीज, इसका इंफॉर्मेशन सेंटर हमारा रूम बन गया। लोग आते थे कॉमन रूम जैसा, थोड़ा आके ऐसे ऐसे देखते थे क्या न्यूज है क्या है, और कहीं पे स्क्रीन गिरा है तो देखते थे। और वहां पे मैंने धीरे धीरे अमिताभ बच्चन का बहुत फैन हो गया, और ऐसा मेरा जो गोल गोल वाला हेयर जो है उसको मैं अमिताभ बच्चन का सीधा वाला हेयर कैसे बनाऊं, ये मेरा सबसे बड़ा टेंशन हो गया। तो उसको लेके मैंने बहुत परिश्रम किया, बहुत लंबा लंबा किया, और उसको जबरदस्ती इसको यहाँ पे पिन लगा के कुछ समय रखे, जो उस समय जो चलता था ना जो क्लिप क्लिप जो था पेपर का क्लिप, उसको लेके ऐसे किया, उसको बहुत समय ऐसा करते करते जाके एक समय ऐसा हुआ कि इसको ऐसे पकड़ के मैं भाग के जाके स्टूडियो में जाके एक फोटो खींच लिया कि सीधा हो गया बाल बाल, ऐसा भी हुआ है। तो और उस समय वो कैसा पैंट पहना था, उसमें मेरा जो पैंट था जो नैरो कट वाला था उसमें, और बीच में काट के वहां पे दूसरा कलर का पैंट में उसमें कपड़ा लगा के उसको बेल पेंट किया, बेल पेंट चलता था ना उस समय, जब अमिताभ बच्चन का जब हिट से समय का बात, इसको बेल बटन बोलता था। हाँ 79, 78, 77 उस समय का बात। तो ऐसे करते करते मैं पूरा इतना पागल हो गया कि हम, मैं और मेरा एक दोस्त रूम में, हम सुबह शनिवार को जब क्लास खत्म होता है तब हम तैयार रहते हैं, सुबह 4-5 बजे एक ट्रेन पकड़ने के लिए पुरी में, जो 11 बजे पहुंचता है पैसेंजर ट्रेन, वो पहुंचता है कटक, और कटक में 11 से निकलते निकलते ही नून शो में भर्ती हो जाते हैं एक सिनेमा हॉल में, और 12 से 2 बजे तक खत्म हो गया है, तो तब रिक्शा पकड़ के दूसरा वाला 3 से 6, और 3 में जब घुसते हैं तो उस समय में थम्सअप और एक मिक्सचर पैकेट, वही होता है हमारा लंच। और उसी समय में 3 बजने का सिनेमा में जाते हैं, तो उस समय जब हाफ टाइम होता है तब निकल के आते हैं बाहर में टिकट करने के लिए सेकंड फर्स्ट शो का, क्योंकि मैटनी शो अलग होता है और इवनिंग शो अलग होता है, तो दूसरा शो वहीं पे देख लेते हैं, और 6 से 9 तक वहां पे देखने के बाद भागते हैं कौन सा सिनेमा हॉल स्टेशन के आसपास है, तो वहां जाके 9 से 12 भी देखते हैं, और 12 के बाद फिर वापस आते हैं, तो वही पैसेंजर ट्रेन 1 बजे रात को 1 बजे निकलता है पूरी जाने के लिए, जो सोमवार को सुबह 5 बजे पहुंचता है। तो ऐसे 4 सिनेमा हम कंटिन्यूसली देख के हम वापस आते। तो इसी में सिनेमा के दौर में जाते जाते थोड़ा हमारा पढ़ाई खराब हुआ। उस समय पिताजी माताजी को खबर गया, हॉस्टल सुपरिटेंडेंट इन्फॉर्म, सो आई वाज पुश्ड आल्सो इन साई बाबास कॉलेज इन बैंगलोर, लेकिन उस समय उनका डेडलाइन चल गया था, तो इसीलिए पुटापार्थी में भी नहीं हुआ और बैंगलोर में भी नहीं हुआ। तो मैं चला आया, तो उस समय पिताजी ने डिस्कवर किया कि एक इंजीनियरिंग कोर्स है जो मैट्रिकुलेशन के हिसाब में लेता है, 3 साल में ओवरसियर जैसा कुछ हो जाता है, और उसके बाद 2 साल का एएमआई करने से वो डिग्री के समान होता है। तो हमको भर्ती कर दिया गया ब्रह्मपुर में इंजीनियरिंग स्कूल में। तो इंजीनियरिंग स्कूल में मैं पढ़ाई करने के समय में मैं स्टूडियस होने का बहुत आनंद लेता था, और मुझे मजा भी आता था क्योंकि उसमें प्रैक्टिकल बहुत होता था। लेकिन उसी समय ही मेरा बहुत एक हादसा हुआ कि मेरे ऊपर 4 घंटे का एक मास रैगिंग हुआ। तो मास रैगिंग में मुझे पिटाई किया गया 12 से 4 बजे तक। तो इतना पिटाई मैंने कभी नहीं, मतलब पिटाई का एक्सपीरियंस ही नहीं था ज्यादा, क्योंकि मैं तो पढ़ाई अच्छा करता था, हमको हाथ में कोई मारे ऐसा, ओनली माई फादर वॉज बीटिंग अस, Nobody else. तो इसीलिए मैं, सब लोगों ने घर में भी शॉक में आ गए, एंड आई बिकेम ऑल्सो वेरी रिवेंजफुल। तो ऐसे होते हुए हमने छोड़ दिया वो स्टूडेंटशिप कैरियर, हमने घूमने लगे। तब मुझे पता चला कि विजय महांति अजित दास 2 सिनेमा स्टार है, ये एक नाटक का पढ़ाई का काम करते हैं, और वो डिग्री कोर्स है उत्कल यूनिवर्सिटी का। तो मैंने सोचा चलो शायद भगवान ने बोल रहा है कि भाई ISC में तुमने जो हीरो बनने का सोच रहे थे, अमिताभ बच्चन सोच रहे थे, अभी उड़ीसा का अमिताभ बच्चन बन जाओ तुम, अभी 6 साल तक तुम अजित दास विजय महांति को नकल करके 6 साल काम में समय लगा दोगे,
तो वो जैसे हीरो है तुम भी हीरो हो जाओगे, 6 साल के बाद उनका रिटायरमेंट होता होगा। तो ऐसे सोच के मैंने ड्रामा पढ़ाई करने के लिए स्टूडेंटशिप में घुस गया। यही है टोटल स्टूडेंटशिप का काम, और नाटक का स्टूडेंटशिप और दूसरा चैप्टर है। सर इन योर टुडेज थिएट्रिकल लाइफ हाउ मच इन्फ्लुएंस डज चाइल्डहुड हैव? मैंने जो बताया कि अभी का जो थिएटर लाइफ है वो मुझे लगता है कि पूरा अडल्ट जैसा कुछ है। उसमें बचपना यही है कि बचपन में जो लीडरशिप मेरे पास था वो अभी मेरे काम में आ रहा है। आई वॉज क्लास मॉनिटर मेनी टाइम्स, आई वॉज स्काउट, वेरी गुड स्काउट एंड स्काउट लीडर इन माई चाइल्डहुड। तो अभी तुम देखोगे हमारा जो नाटक में जो लाठी और धागे का जो सेटिंग्स हम बनाते हैं ना, इट इज कंप्लीटली इन्फ्लुएंस्ड बाय माय स्काउटिंग लाइफ। स्काउट में हमको जंगल में लाठी और धागे बांधकर उसको ही हमने यूज करके गैजेट्स बनाते थे हमारे कैंप के चारों तरफ, तो उसी को ही हमने यूज किया है इधर। और इसीलिए हमको भरोसा था कि इसके लिए कोई कारपेंटर या ऐसे कुछ होना नहीं चाहिए, ये हमारे सब आम बच्चे जो भी हैं सब लोग उसमें काम कर सकते हैं, उसको लगा सकते हैं। एंड वी ऑल्सो गॉट स्काउट टीचर्स इन 1992 जब हमने काठो नाटक के लिए 250 लाठी मांग के उसको लेके हमने हमारा सेटिंग्स को गैजेट्स जैसा बनाया। तो ये एक सूत्र है जो स्टूडेंट जो बचपन का ये बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है और लीडरशिप का बहुत इन्फ्लुएंस है। और तीसरा, मैंने बचपन में देखा कि मेरे पिताजी इतना अच्छा वेटनरी सर्जन थे और इतना दयालु थे कि हमारे पास हमारे जो जो कैंपस में बहुत गरीब लोग अपना चावल वगैरह सब लेके आके वहाँ पे कैंप बनाते थे और उनका गाय या बलद को पूरा कंप्लीट उनके हाथ से ही पूरा अच्छा करके निकल के जाते थे। ऐसा बहुत बड़ा बहुत अच्छे अच्छे मतलब ये है किस्सा है कि हमने एक बार दूर में एक जगह पे नाटक सिनेमा देखने के लिए गए थे 7 किलोमीटर दूर, लास्ट बस चला गया, हम फैमिली पूरा गए थे, हम सोच रहे थे कैसे हम वापस जाएं, तब एक आदमी आके प्रणाम करके पिताजी को बोला कि क्या हुआ सर आप इधर क्यों अकेले? बोला कि नहीं लास्ट बस छूट गया, हम तो सिनेमा देख रहे थे, तो क्या करें? नहीं नहीं मेरे मेरे जो क्या बोलते हैं गुरु गाड़ी बोलते हैं ना तुम, सगड़ गाड़ी बोलते हैं हम, तो मेरा जो है ना उसमें आप बैठेंगे तो मैं लेके जाऊंगा। ऐसे करके 7 किलोमीटर उसी रात में वो आके हमको छोड़ के गए। ऐसे बहुत सारे किस्सा है। एक महिला एक गाय का दूध के हिसाब से ही वो बचते थे, गाय का दूध उनका इनकम सोर्स था। उन्होंने जब गाय का जब तकलीफ होता था वो आते थे पिताजी के पास और पिताजी नॉर्मली पकड़ने के लिए बोलते थे ए जियो धर, जियो मतलब लड़की, तो वो ए लड़की पकड़ो ऐसे बोलते थे, लेकिन वो एक महिला थे। तो एक बार हमारे घर में बहुत तकलीफ हुआ था कि हमको कोई खाना पकाने वाला चाहिए था, तो उन्होंने खुद ऑफर दिया, बोला आपने मुझे इतने बार लड़की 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 बोले तो मैं क्या आपको पिताजी समझ के आके काम नहीं कर पाऊंगा, मैं आऊंगा हर दिन का मेरे भाई लोगों के लिए और आपके लिए खाना पकाने के लिए। ऐसे भी इन्होंने बहुत समय तक हमको मदद किया है। ऐसे बहुत किस्से है। रात 2 बजे आके लोग बुलाते थे पिताजी को। और माई मदर ऑल्सो वॉज लाइक दैट। माई मदर बिकेम फर्स्ट हेडमिस्ट्रेस इन बोलगढ़ बोल के एक जगह है जहाँ पे 60 ही गर्ल स्टूडेंट थे, उस हाई स्कूल बोलते थे लेकिन 60 वॉज द नंबर, तो इसीलिए उनको कोई बिल्डिंग नहीं था। दूसरे लोगों का जो सामने वाला जो ड्राइंग रूम सब किराए पे लेके वहीं पे चलता था स्कूल। एंड माय मदर वेंट टू डिफरेंट विलेजेस अराउंड, उन्होंने पर्सनली जाके भेंट करके महिलाओं को पढ़ाना क्यों जरूरी है ये समझा समझा के
उसको 300 तक लेके गए छात्री का संख्या, और उस समय था एक जो बिल्डिंग ग्रांट उन्हीं को दिया जाएगा जब 300 होंगे मिनिमम कैपेसिटी ऑफ द स्टूडेंट्स। तो उस समय इन्होंने उनके मदद से ही वहां पे अपना जमीन खरीदा गया और गर्ल स्कूल वहां का उनके माध्यम से बिल्डिंग लगा के वहां पे चलना शुरू किया। तो ऐसे बहुत सारे कुछ है, इसीलिए पिता माताजी को राज्यपाल पुरस्कार और राष्ट्रपति पुरस्कार भी मिला है। ये मैं इसीलिए बोल रहा हूं कि ये दोनों ने हमारे ऊपर सोशल वर्क इसका कनेक्शन बहुत पहले से डाला है। ये सब मेरे ऊपर बहुत इन्फ्लुएंस है कि मेरा काम कुछ अच्छे काम के लिए, सोसाइटी का भलाई के लिए होना चाहिए। आई शुड नॉट डू एनीथिंग जस्ट फॉर माईसेल्फ। तो इसीलिए नाटक का जो नाट्य चेतना बनाना और नाटक को लेके गांव-गांव में जाना और नाटक के माध्यम से हमारे असुविधा जो होता है, हमारे जितने सारे प्रॉब्लम्स है उसके ऊपर नाटक करना, और इसके जो सोशल कमिटमेंट के हिसाब से सोशल नेटवर्क के साथ जुड़े रहना, ये सब उनका ही इन्फ्लुएंस है। वो बचपन का ये सब स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस है। ये तीन बड़ा बड़ा इन्फ्लुएंस मेरे ऊपर है, लीडरशिप, सोशल वर्क एंड ऑल्सो जो मैंने बताया, तीसरा क्या बताया भूल गया, स्काउटिंग का जो सेटिंग्स बनाना, सेटिंग बनाना ठीक, बांस और धागे का सेटिंग अभी आविष्कार में मेरा काम देना, ये बहुत बड़े बड़े तीन मेरे हिस्सा रहा और है भी। सर एक दूसरा डिफरेंट क्वेश्चन मैं आपको पूछना चाह रहा हूँ, वो है कि कोई भी इंसान के जीवन में नींद का तो जरूरत है ही, स्लीप इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इन डे टू डे लाइफ, हाउ मच इम्पोर्टेंट फॉर योर लाइफ? ये भी एक स्टोरी है। ऐसा हुआ जब मैंने नाटक को बहुत सीरियसली पढ़ने लगा, उस समय तो एक स्ट्रगलिंग पीरियड था, तभी कवार मैं मामा जी के पास थे, आई वॉज स्टेइंग विथ माई अंकल एंड ही वॉज वेरी स्पिरिचुअल माइंडेड। तो उन्होंने एक बार मुझे लेके गए थे एक प्रवचन सुनने के लिए। मुझे अच्छा नहीं लगता था पहले पहले प्रवचन जाना, लेकिन उनके माध्यम से मैं थोड़ा गया तो कुछ उपदेश जैसा कुछ मिल रहा है। लेकिन एक बार उनका एक सेंटेंस मुझे क्लिक किया, उन्होंने बोला कि सपोज मैं बोलता हूं कि मेरा उम्र 40 साल है, उन्होंने बोला कि हम जिंदा हैं, ये आपको कैसे पता चलता है? इसीलिए पता चलता है कि हम देख सकते हैं, हम सुन सकते हैं, हम बातें कर सकते हैं, हमारे अपना खुद को दूसरे के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, ये हमारा जो पंच इंद्रिय है वो अपना काम में लगता है, तब हम सोचते हैं कि हाँ ये जिंदा है। तो आप जब सो जाते हो ये सब काम क्या करता है? हम तो देखते नहीं, हम तो सुनते नहीं, हम तो किसी को छूते भी नहीं। तो इसका मतलब है सो जाना ये मृत्यु है। आप सोचो कि मृत्यु के बारे में क्या क्या होगा हमारा, हम जब सो जाएंगे और उठेंगे नहीं, उसी को मृत्यु बोलेंगे। तो इसीलिए हम तो बातों बातों में बोलते हैं ना, लास्ट महानिद्रा, लास्ट स्लीप। तो इसीलिए इन्होंने बोला कि आप जब सो जाते हो तो उसको माइनस करना चाहिए हमारे उम्र से। मतलब मैं 40 साल बच के रहा हूं, मतलब सपोज रात में मैं 8 घंटा सोता हूं, 8 घंटे का मतलब होता है 24 घंटे में 8 घंटा 1/3। तो इसका मतलब है 40 साल का 1/3, सपोज 45 साल सोचो, 45 साल उम्र में जो बोलता है 45 साल, वो एक्चुअली 45 साल बचा नहीं, वो 15 साल मरा है, 15 साल वो सोया है, बाकी 30 साल वो बचा है, बच के रहा है। तो मैंने सोचा कि मुझे ज्यादा बचना है, मुझे मरना नहीं चाहिए। I want to love my places. I want to love to see. I want to love to meet. I want to know something. तो इसीलिए मैंने धीरे धीरे प्रैक्टिस किया कि मैं कितना सोना कम करूं। You cannot believe. I went up to, within 3 months, I went up to a sleep of only 3 hours a day.
रात को मैं 1 बजे सोता था और 4 बजे उठ जाता था, उतना तक गया। और प्रैक्टिस ऐसा किया कि मुझे दिन में भी कुछ कुछ नहीं लगता था, क्योंकि धीरे धीरे प्रैक्टिस किया। आज 15 मिनट, कल और आधे घंटा, कल आधे घंटे को 2-3 दिन चला गया तो फिर 45 मिनट, ऐसा कम करते करते मैं 6-7 घंटा ही सोता था। यूजुअली खाना खाने के बाद 11 बजे सो जाता था, सुबह 6 बजे उठता था, तो ऐसे ही होता था। तो मैं कम करते करते ऐसा कर दिया, और रात में सब लोग सोते हैं इसीलिए मैंने कुछ लिखना शुरू किया, चित्र करना, मतलब ग्राफिक्स करना, कुछ मॉडल करना, ऐसा कुछ ना कुछ करने शुरू किया था। बट ऑल ऑन ए सडन आफ्टर ऐसा प्रैक्टिस का 1-2 महीने हो गया होगा, 2-3 महीना हो गया होगा, उस समय में एक बार मेरे लूना चैप्टर, पहला मेरा गाड़ी था लूना, तो लूना में जाते जाते एक बार बिना कारण में गिर गया। मैंने जान नहीं पाया कि क्यों गिरा, कोई धक्का तो नहीं दिया है, ऐसे सोच के मैं रह गया। लेकिन उसके बाद फिर फ्रेश लगता है, फ्रेश लग गया तो फिर से चला। बट ऐसे होते हुए थर्ड टाइम ऐसा हुआ, 2 बार के बाद थर्ड टाइम ऐसा हुआ कि हमारे ऑफिस के सामने ही, भुवनेश्वर में नाट्य चेतना ऑफिस ले लिया गया था उस समय, तो उसी के सामने ही मैं गिर गया। तो सबने ले लिया मुझे, लेकिन मेरा थोड़ा अचेत से चेत होना, इसके लिए थोड़ा 2-3 मिनट लगा, थोड़ा समय एक्स्ट्रा लगा। तो सब लोग डर गए, डर के मारे ही मुझे बहुत क्या करेंगे क्या करेंगे ऐसे सोचते सोचते, जो भाभी है वो तो डॉक्टर था, तब उन्होंने जस्ट पास आउट करके आते थे ये सुने थे, और उनका छोटे बहन हमारे साथ काम करते थे, तो उन्होंने जाके उनको लेके आए। तो उसके बाद मेरा एग्जाम करवाया गया, ब्रेन का स्कैनिंग वगैरह सब कुछ करवा गया। उस समय एक ही जगह था स्कैनिंग के लिए, उसमें भी कुछ भी नहीं निकला। सोचे कि ब्रेन में ट्यूमर होने से ऐसे होता है ये सिंबल। उसके बाद एक डॉक्टर के पास जब हमने दिखाया वो सब चीज, उन्होंने बोला आप थोड़ा बोलिए तो क्या करते हैं आप। तो मैंने बोला, उसके बाद बोला कितने बजे सोते हैं कितने बजे खाते हैं, ये सब जब बोला तब मैंने ये उनको थ्योरी बताया कि मुझे ज्यादा बचना है इसीलिए मैं 3 घंटा सोता हूँ और ज्यादा बच के रहता हूँ, और मुझे ये अच्छा लगता है क्योंकि ज्यादा बात करता हूँ ज्यादा लिखता हूँ। तो बोले अभी पता चला ये, अभी ये ब्रेन स्कैन का बात नहीं है, ये कोई आपका शरीर का बात नहीं है, आपका समझ का बात है, इसीलिए आपने ये सब फेस किया। अभी मैं जो बोल रहा हूँ ये प्रेस्क्रिप्शन मान के आप 3 महीना देखिए, उसके 3-6 महीने में कुछ होता है तो आप फिर से आइए। तो उन्होंने बोला कि देखिए, वो समझाया कि सोना जो है वो बैटरी रिचार्जिंग का समय होता है, उसको बैटरी रिचार्ज का अर्थ में डालिए, उसको मृत्यु बोले मत, वो इच्छा मृत्यु नहीं है, वो मृत्यु कभी नहीं हो सकता, उस समय सब जिंदा होता है, आपका शरीर का मस्तिष्क भी जिंदा होता है, तो इसीलिए उस समय आपके जो शरीर थकान होता है उसको रिचार्ज करने के लिए समय दिया गया है, वो भगवान ने दिया है, आप उसको छोटा कर नहीं सकते, आप करेंगे तो आप मरेंगे, आप थोड़ा इसको बढ़ा के अभी रात में 6-7 घंटा सोइए, और उसके बाद देखिए कि कहाँ पे कुछ ऐसा हादसा होता है क्या, तब मुझे बोलिए। उसके बाद हमने ये प्रैक्टिस किया कि रात में 6-7 घंटा सोना, और उन्होंने बोला कि उम्र के हिसाब से जो जवान लोग हैं वो 6 घंटे सोने में उनका रिचार्ज होता है, जो उनका जब एज बढ़ता है तो उनको रिचार्ज के लिए भी समय लगता है। ये एग्जैक्टली लाइक आवर मोबाइल बैटरी, मोबाइल बैटरी में जैसे होता है ना, जब पुराना होता है थोड़ा समय लगता है रिचार्ज, रिचार्ज नहीं तो जल्दी जल्दी खत्म होता है। तो ऐसे ही बोले कि आपका उम्र जब बढ़ेगा तब आपको 6 घंटा से 7 घंटा, 7 घंटा से 8 घंटा ऐसा सोने का ही होगा। तो मैंने 6 घंटा सोने का प्रैक्टिस किया और वो चला गया। उसके बाद मैंने विश्वास किया कि सोना जो है वो बैटरी रिचार्जिंग टाइम होता है, वो मृत्यु नहीं है, इच्छा मृत्यु नहीं है। नहीं तो उससे पहले मैं इसको बहुत लोगों के पास बोला हूं कि भाई तुम क्यों इतना मरते हो, इच्छा मृत्यु क्यों लेते हो, अब जिंदा रहो। तो उसके बाद इन्होंने बोला कि आप
वो 6 घंटा आप देंगे तो आप ज्यादा जिंदा रहेंगे, नहीं तो ऐसे करेंगे तो आपका उम्र 20 में होगा, उसका हिसाब से 6 साल आपका सोने का जाएगा या नहीं जाएगा वो आपको मालूम। तो उसके बाद मेरा थोड़ा संशोधन हुआ उसके, उसमें तो यही स्लीपिंग है अभी तो मैं देखता हूँ मैं, लेकिन मेरा स्लीपिंग टाइम का कोई एग्जैक्ट टाइमिंग नहीं होता है आजकल। कभी मैं लिखने में बैठ जाता हूँ तो आटे स्ट्रेच लिखता हूँ रात 3 बजे तक 4 बजे तक। कभी कभी ऐसा हुआ है कि गोल घर में मैं बैठा हूँ डिनर करने के बाद 10 बजे, तो सुबह 7 बजे सब लोग आते हैं, जब 6:30 बजे तैयार करने के लिए मैं तब भी लिख के खत्म करता हूँ और उनको पढ़ा के सुनाता हूँ, और उस समय मैं बोलता हूँ कि उसके बाद मुझे सोना है, आई वॉन्ट टू रिचार्ज माई बैटरी। तो ऐसा होता है। और मैं ऐसे करने में क्या होता है, जब भी कभी सपोज जाता हूँ विदेश जाता हूँ, वहां पे सोने का टाइम भी गोलमाल होता है ना, 4 घंटा 5 घंटा डिफरेंस होता है, तो वहां पे जब आता हूँ तो यहाँ पे आने के बाद मैं 12 घंटा सोता हूँ, मतलब घड़ी देख के मैं आज रात 10 बजे सोया तो कल सुबह 10 बजे निकलूंगा बेड से। ऐसा करने के बाद वो फिर रिदम में आता है, और यहाँ से जब विदेश जाता हूँ वही करता हूँ, तो बहुत कंफर्टेबल लग सकता है, लेकिन ये करना जरूरी है, सोना छोड़ना नहीं है। लेकिन मेरे हिसाब से ये हमारे जो आर्टिस्टिक लोगों के लिए, बिकॉज इट्स ए काइंड ऑफ झरना, झरने का कोई फॉर्मूला नहीं होता केनाल जैसा कि कैसे कैसे जाना चाहिए समंदर को पहुंचने के लिए, शॉर्टेस्ट रास्ता हो सकता है और वो विधिवत नियम कानून के हिसाब से हो सकता है, लेकिन झरना को कौन माने। तो इसीलिए नदी जैसा बह जाना है, तो जब मन करता है उठ के बैठ, ऐसा बहुत समय होता है कि मैं सोया हूँ बट सडनली 2 o'clock 1 o'clock आई गेट अप फॉर गोइंग फॉर पी, लेकिन बाथरूम से आने के बाद लगता है कि अरे वो आइडिया को अभी नहीं लिखूंगा तो सुबह भूल जाऊंगा, तो उस समय बैठ जाता हूँ लिखने के लिए, मतलब फिर सुबह 4-5 हो जाता है। तो देर इज कंप्लीटली डिस्टर्ब टाइमिंग ऑफ स्लीपिंग, लेकिन ये अफोर्ड नहीं कर सकते ग्रुप के हिसाब से, ये इंडिविजुअली बिकॉज आई फील माई सेल्फ एज ए राइटर तो आई डू इट, लेकिन सपोज इफ आई बिकम ए पार्ट ऑफ द होल प्रोसेस ऑफ रिहर्सल, सबको बुलाया गया है सुबह 7 बजे, उनको क्या बोल बोल के सबको भगा देंगे कि नहीं नहीं सर ने 3 बजे तक सोया है, नहीं सोया था इसीलिए अभी रिहर्सल नहीं होगा आप वापस चले जाओ, ऐसा तो नहीं बोल सकते। इफ आई गो फॉर ए लॉन्ग जो वर्क इन द नाइट, आई हैव टू प्लान फॉर द नेक्स्ट डे बिफोर, तो मैं पहले से बता देता हूँ कि मैं रात भर काम करता हूँ, तो इसीलिए मैं कल दोपहर के बाद आके ज्वाइन करूंगा, तो उस समय में क्या करना चाहिए उसका प्लान हो जाता है। सो दैट इज द स्लीपिंग मैनेजमेंट। सोमनाथ सुगुनी हाँ सुबुची एबे हाँ सुबुची झूला को हाँ भाई मोर कोइबार कथा ये थिएटर लाइफ टा माने फैमिली लाइफ रे केमिति इफेक्ट करिला, माने व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ थिएटर इन फैमिली लाइफ, प्लीज टेल द स्टोरी ऑफ ओवरकमिंग फैमिली बैरियर फॉर एवरीवन। दो तीन चीज करना है। पहला चीज ये है कि थिएटर को प्रोफेशन बनाना और थिएटर को साइड बाय साइड करना, ये दो अलग चीज है। थिएटर का प्रोफेशन करना मतलब फुल टाइम देना, उसमें उससे प्रॉफिट लेना नहीं, प्रॉफिट लेने का बात वो अलग है, वो कमर्शियल है। प्रोफेशनल मतलब जो करना चाहिए उसको ऐसी ढंग से करना हो तो हमको पूरा समय देना है। जब पूरा समय देना है ये मान के चलो कि हमको किसी ने दूसरे ने नहीं बोला कि तुम नाटक करो, हम खुद ही नाटक के लिए खुद का डिसीजन में आए हैं। दुनिया का और सब प्रोफेशन कला को छोड़ के और जितने सारे प्रोफेशन हैं, ये प्रोफेशन को तुम दूसरों को जबरदस्ती करवा सकते हो, किसी को इंजीनियर बना सकते हो, किसी को डॉक्टर बना सकते हो, किसी को क्लर्क बना सकते हो, किसी को लेक्चर बना सकते हो, किसी को दूसरों को कुछ ना कुछ बना सकते हो, लेकिन तुम जबरदस्ती किसी को कलाकार नहीं बना सकते, जबरदस्ती किसी को एक्टर डायरेक्टर राइटर ऐसे बना नहीं सकते। ये आत्मा आविष्कार होता है, ये खुद का आविष्कार होता है।
जब खुद का आविष्कार के लिए तुम खुद पढ़े हो तो उसके बाद उससे क्या मिलना है उसको ध्यान में नहीं आता। तो अभी जब हम फैमिली का बात करेंगे, फैमिली जो है, जो न्यूक्लियस फैमिली है, ये फैमिली का अर्थ को हम जैसे लोग जो मतलब ये होते हैं ना, कैसा अननेचुरल होते हैं बिकॉज इट इज कम्प्लीटली डिफरेंट स्ट्रीम, तो हम कैसे हम जाएंगे आगे, ये दूसरे लोगों के साथ समान नहीं होना चाहिए, तभी नहीं होगा। दूसरे लोग जो करते हैं वही करना है तो ये साधारण जैसा हो जाएगा, और साधारण हो जाना कलाकार नहीं है, जो साधारण बनना है। जैसे कि दूसरे लोग जैसे नौकरी करते हैं ऐसे ही हमको नाटक करना है, हमको गीत गाना है, ऐसा नहीं कर नहीं होने से वो नॉर्मल नहीं है, इसके लिए पागल होना पड़ता है। पागल का मतलब दूसरों से अलग होना पड़ता है। जैसे कि खुद के जीवन के ऊपर मैंने एक्सपेरिमेंट किया कि हम डिसाइड किया कि हमने बच्चा पैदा नहीं करेंगे खुद का, लेकिन जितने सारे टीम मेंबर्स होंगे उनको हम अडॉप्ट करेंगे विदाउट एनी पेन एंड पेपर। जितना समय वो हमारे साथ रहेंगे वो हमारे बच्चे होंगे। और दूसरा, हम खुद का जीवन में ले सकते हैं, अपना बीबी भी हो सकता है, बीबी भी उसमें काम में जुड़ सकते हैं, और उनके लिए जो बचने के लिए जो चाहिए मिनिमम बेसिक नेसेसिटी, उसको भी हमने इनकम करने का भी सोर्स नाटक के अंदर भी है। उसमें बहुत सारा चीज है जिसके लिए हम पेमेंट करते हैं, बाध्य से पेमेंट करते हैं, जैसे कि स्टेज डेकोरेशन के लिए कोई सेट डिजाइनर है उसको पैसा देना ही होता है, कोई लाइट डिजाइनर है लाइट प्रोवाइड करता है उसको उसको पैसा देना ही होता है, कोई मेकअप करता है उसको पैसा देना ही होता है, कोई अकाउंट्स रखता है। अभी जो शिलादित्य जो कर रहा है वो कितना बड़ा जरूरी काम है बोलो, किसी किसके पास है समय है कि पीएफएमएस क्या है, उसके पीछे क्यों भागे, क्या करे। मन तो होता है वो पैसा ना ले, ऐसा मन होता है, लेकिन शिलादित्य है तो हाँ ले सकते हैं ऐसा लगता है, बिकॉज ही हैज डेवलप्ड हिज ओन एबिलिटी टू बी ए प्रोफेशनल इन दैट पार्ट व्हिच इज वेरी नेसेसरी फॉर ऑल थिएटर ग्रुप्स, नहीं तो थिएटर होगा ही नहीं, थिएटर बंद हो जाएगा। इसको इनहेरिंग टास्क बोलते हैं मैनेजमेंट में। एक प्राइमरी टास्क होता है जिसके लिए संस्था बनाते हैं, और इनहेरिंग टास्क होता है जो करने से ही संस्था आगे जाएगा। तो इसीलिए उसका वो जो दक्षता है उसके लिए वो अर्निंग कर सकता है, कहीं पे नौकरी करना कोई जरूरी नहीं है, और वो मिनिमम बेसिक नेसेसिटी में वो बच सकता है। हाँ, अपना घर होगा नहीं, अपना मतलब बहुत बड़ा गाड़ी होगा, लंबा लंबा गाड़ी नहीं होगा, और हर समय उड़ने को नहीं मिलेगा, बहुत समय 10,000 का सूट नहीं मिलेगा, ये नहीं होगा, लेकिन बेसिक नेसेसिटी बेसिक को थोड़ा जितना भी कम करो तो अच्छा है, और वो खुद के हाथ के ऊपर है। बेसिक क्या होगा है खुद के हाथ में, हाथ का है। तो उसके बाद मुझे लगता है कि नाटक पैसा भी देगा, काम भी देगा, मजा भी देगा। कोई हमारे बीच से कोई सेट डिजाइनर बन जाता है, कोई लाइट डिजाइनर बन जाता है, कोई मेकअप आर्टिस्ट बन जाता है, कोई थिएटर एजुकेशन के ऊपर मास्टरी कर लिया है, कुछ भी अभी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए कोई नाटक का काम करता है, ऐसे अलग अलग आर्टिस्ट जो ग्रुप मेंबर्स ऐसा कुछ अपना बना लिया प्रोफेशन, और प्रोफेशनल स्टैंडर्ड नाटक करने के लिए भी समय उसमें से निकाल सकता है, तो यही बहुत एक अच्छा एड्रेस हो सकता है कि जो फैमिली लाइफ बोल के हम जो घर में रहते हैं और घर का खर्चे के लिए व्यस्त रहते हैं उसका भी समाधान हो सकता है। जैसे कि कॉस्ट्यूम डिजाइन, टेक्सटाइल के ऊपर किसका नजर है तो उसको कॉस्ट्यूम डिजाइनर बन के कितने लोग हैं, भारत में ज्यादा लोग नहीं है उस फील्ड में। एक कॉस्ट्यूम डिजाइनर का भूमिका जो है, इट इज नॉट जस्ट फॉर डिजाइनिंग फॉर वन प्ले, इट इज ए नॉलेज फॉर एनी प्ले इन द वर्ल्ड। उसको अभी तो मोबाइल आ गया, मोबाइल में फेसबुक और व्हाट्सएप में समय ना देके भी
उन्होंने पढ़ाई कर सकते हैं उसमें कस्टम डिजाइन के ऊपर। उनमें से बहुत सारे लोगों कस्टम डिजाइनर के साथ बातचीत कर सकते हैं, बंधुता हो सकता है। पहले पहले जब पोस्टल चलता था ना, पेन फ्रेंड बोलते थे, अभी पेन फ्रेंड ना होके उनको मोबाइल फ्रेंड बनाओ और अपना फेसबुक का सुपरफिशियल कितना लोग मेरे फ्रेंड लिस्ट में है इसके ऊपर गर्व ना करके, अभी किसी के साथ डायरेक्टली कोई सारे पृथ्वी में 10 कॉस्ट्यूम डिजाइनर का साथ तुम्हारा संबंध रहे और फेसबुक में ओनली वही 10 लोगों का ही अकाउंट्स रहे तो तुम्हारा ज्यादा फायदा होगा। खाली गुड मॉर्निंग गुड वॉइस ये वो अलग अलग ढंग का फोटो, इसमें कुछ भी नहीं होता। तो इसीलिए मैं सोच रहा हूं कि फैमिली लाइफ के ऊपर इसका जो इन्फ्लुएंस जो है वो इसी ढंग का है कि हमको हमारा दोस्त, फैमिली का मतलब जो पति और पत्नी जो भी है, हमको जीवन भर का साथी बनाना है और वो साथी बनाने के लिए पर एक दूसरे को किसी ने किसी को दया करके कुछ कर रहे हैं इसको छोड़ना है। दया का चीज कभी नहीं आना चाहिए, दोस्त है, एक दूसरे का कष्ट को शेयर करेंगे, एक दूसरे का खुशी को भी शेयर करेंगे और जो भी आए खुद दोनों मिलके चलेंगे तो अपना बच्चा भी धीरे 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 उसमें सीजन्ड होगा। मैंने हमारे टीम में एक चीज बहुत पहले से ही उनको मतलब देता था एडवाइस कि भैया यहाँ पे एक स्वेच्छाकृत काम है, तुमने खुद डिसीजन लिया नाटक करने के लिए, किसी ने तुमको नहीं बोला तुम नाटक करो, रादर घर में सब लोग बोलते हैं कि नाटक क्यों करते हो, तभी भी तुमको नाटक करने के लिए मन होता है तब तुम इसी जिद में आ रहे हो। तो अभी उसके लिए तुमको ऐसे ढंग से परिवार के साथ कनेक्शन ऐसे ही एक धारणा देना है कि ठीक है आपका कितने सारे बच्चे हो या जो भी है, मैं अभी आपका बच्चा नहीं, मैं अभी पूरा समाज का बच्चा हूं, मेरा एक बाप नहीं, मेरे बहुत सारे बाप हैं, मेरे बहुत सारे माता जी हैं, बहुत सारे लोग मेरे जीवन में हैं, तो सबके लिए मुझे कुछ करना है और मैं एक पिताजी माता जी के लिए और एक बेटा के लिए मैं खुद को बंदी कर दूं तो गड़बड़ है। तो इसीलिए आप अपना जीवन तो लिया है, आप हमको दिया है, हम अभी इसी काम पे ऐसे हैं कि हम जितना चाहे हम करना चाहते हैं लेकिन हमारे पास जितना साधन है उसमें ही लिमिट होना चाहिए, जितना समय देना है। अभी देखो मैं मेरे घर का बड़ा बेटा हूँ, अभी मेरे बड़ा बेटा होने के नाते बहुत सारे रिचुअल्स भी है घर में जो बड़ा बेटा को ही करना चाहिए, बहुत सारे इवेंट है जहां पे बड़ा बेटा को प्रेजेंट रहना ही है, लेकिन मैं इसको इसी ढंग से मेरे परिवार के साथ एक समझौता किया है, वो समझ गए हैं बार बार आशा करते हुए और उनको आशा को तोड़ना बहुत कष्ट से, बहुत कष्ट लगता है लेकिन उनको आशा को तोड़ना है क्योंकि उनको समझने के लिए वही होना चाहिए कि मैं अभी एक घर का नहीं हूं। तो इसीलिए मैं अभी हमारे घर को जाता हूँ, सब लोग आनंद होते हैं, सब लोग मुझे प्यार करते हैं और माताजी कभी अच्छा बनाते हैं या कभी घर में कुछ अच्छा कुछ होता है तो मुझे इन्फॉर्मेशन आता है कि ऐसा होता है, तुम आओगे क्या, आ सकते हो क्या, और मेरे पास ये स्वाधीनता आ गया है, ये मेरा अधिकार जैसा आ गया है कि मैं बोल सकता हूँ कि नहीं मेरा आज रिहर्सल है, मैं नहीं जा पाऊंगा, तो समझ जाएंगे। और उनको जो दुख लगता था पहले पहले वो दुख अभी और दुख नहीं लगता, अभी मैं बुलाने से वो भी आते हैं मेरे पास, वो मेरे पास आके भी काम में मदद करते हैं क्योंकि उनको पता हो गया, वो समझ गए कि मैं खुद के लिए नहीं दूसरों के लिए बचना चाहता हूँ, दूसरे काम के लिए बचना चाहता हूँ। तो ये हमारा फॉर्मूला होना चाहिए, अपना परिवार को समझाना, ये जब समझ जाएंगे ना उसके बाद कुछ नहीं होगा। और आजकल के जमाने में जब पैसों का दौड़ चलता है, अभी देखो बहुत सारे बड़े बड़े धनिक लोग भी सुइसाइड करते हैं, मरते भी हैं, अपने खुद का जीवन को आगे नहीं जा सकते जितना पैसा भी हो। अभी कोरोना ने बहुत सारे लोगों को शिक्षा भी दिया है कि कैसा होता है जीवन का संबंध का इम्पोर्टेंस कैसा होता है और एक घर का अंदर रहने से कितना तकलीफ होता है। तो इसीलिए परिवार का जो परिभाषा है
वो परिवार का मतलब, फैमिली का मतलब होता है, सारा पृथ्वी मेरा परिवार है। अभी सच में मेरे मेरे नाम पे कोई लैंड प्रॉपर्टी नहीं है, एक टू व्हीलर भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, लेकिन मुझे पृथ्वी का बहुत सारे देश में जाके फेंक के चले आओ तो भी मैं 2 महीना 3 महीना रह सकता हूँ, राजा जैसा रह सकता हूँ। और मैं एक लिस्ट बना सकता हूँ 400 लोगों का, उड़ीसा के अंदर भी हर एक लोगों के पास एक एक रात सोने के लिए जाऊंगा तो मैं राजा जैसा सो के आऊंगा, और फिर पहले वाला को जाने के लिए उसको 1 साल वेट करना पड़ेगा। और इसके भीतर मेरा मेरे पॉकेट का मेरे एटीएम में पैसा नहीं चाहिए, मेरे अभी तुम्हारे जो एटीएम है उसमें मेरा भाग है, मैं तुम्हारे पास जाता हूं तो तुमको वही एटीएम से ही पैसा निकाल के मुझे खाना देना पड़ेगा, तो यही संबंध होता है। तो इसीलिए नाटक जो है, जब तुम समाज के लिए करना चाहोगे तो वही नाटक तुमको समाज के माध्यम से तुम्हारा जीवन दे देगा, बहुत कुछ दे देगा, जो तुम सोच भी नहीं सकते वो दे देगा। थैंक यू। बोलो इधर आए दोस्त, आप प्रसाद बोलना, सुनो। सर आप जब कॉलेज लाइफ में थे, मतलब उम्र के हिसाब से आप जब यंग थे, तब आपका पॉलिटिकल एक्टिविटीज कैसा था, और अगर था कुछ तो उसका असर क्या आपका इस थिएटर में दिखने को मिलता है, ने कि अभी का सोच आपको इस थिएटर में डालते हैं? मेरा कुछ भी नहीं था, अभी भी नहीं है, कोई पॉलिटिकल पार्टी के साथ कनेक्शन नहीं है। आज तक 35 साल में नाट्य चेतना का कोई भी एक फंक्शन में कोई पॉलिटिकल पार्टी को या कोई सदस्य को कभी नहीं बुलाया, तभी कोई आज तक मैंने वोट भी नहीं दिया इसी जिद के कारण। लेकिन एक पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुआ है जब मैं नाटक करना शुरू किया, और उसका बीज मंत्र दिया था वो सफदर हाजमी ने। जब मैंने नाटक को पढ़ाई करते करते उनके पास गया और बोला कि मुझे एक फॉर्म को डिस्कवर करना है जिस फॉर्म से नाटक के बाद लोग उसका जो परिवेशन शैली है, एक्टिंग हो, डांस हो, गीत हो, इसके भीतर नहीं रहेंगे, वो किस विषय के ऊपर नाटक हुआ है उसके लिए वो चिंतित रहेंगे, ऐसा कैसा फॉर्म हो सकता है मुझे पता नहीं। किसी ने बताया कि स्ट्रीट थिएटर एक ऐसा फॉर्म है, और हमारे उड़ीसा में ऐसा स्ट्रीट थिएटर नहीं होता, नहीं देखा मैंने, आप थोड़ा आइए मुझे हमें ट्रेनिंग देने के लिए। तब इन्होंने बोला, पूछा कि तुम कम्युनिस्ट पार्टी का मेंबर हो क्या? मैंने बोला, मैं चौंक गया, मैंने बोला उसके साथ कम्युनिस्ट पार्टी का मेंबर का क्या कनेक्शन है, मैंने बोला नहीं। तो बोले कि नहीं नहीं होता है तो मैं तुमको ट्रेनिंग नहीं दे सकता। मैंने बोला नहीं नहीं मुझे पॉलिटिक्स करना नहीं है, मुझे नाटक करना है। तब इन्होंने बोला कि थिएटर इज ए पॉलिटिकल एक्शन, थिएटर इज पॉलिटिक्स। मैंने बोला कैसे? थिएटर इज ए आर्ट, इट इज नॉट ए पॉलिटिक्स। आई एम कन्विंस्ड दैट थिएटर इज एन आर्ट एंड आई वांट टू डेवलप ए आर्टिस्टिक अप्रोच वेयर पीपल विल थिंक अबाउट द सब्जेक्ट। तो उन्होंने मुझे इसका उत्तर नहीं दिया, बोला सुबोध ठीक है तुम वापस चले जाओ, जब तुम रियलाइज करोगे थिएटर इज पॉलिटिक्स और तब मुझे चिट्ठी लिखना, पोस्ट कार्ड लिखना। ये 1987 का बात कर रहा हूँ। बट इसी बीच में उनका देहांत हो गया, उनको मर्डर कर दिया गया। इस मर्डर करने के बाद भी जो चला वो भी थोड़ा मेरे मन में ब्रेनस्टॉर्म हुआ कि अरे कुछ पॉलिटिक्स के साथ थिएटर का कुछ कनेक्शन है क्या। धीरे धीरे मैं, और उसी समय मैं जिद किया कि मुझे तो ट्रेनिंग लेना है, और वहीं से पता चला कि सफदर हाजमी का जो ट्रेनिंग बादल सरकार ने दिया है। तो मैंने बोला ठीक है मैं बादल सरकार के पास जाऊंगा, लेकिन बादल सरकार के पास कैसे जाऊंगा, वो तो उनका तो बाकी इतिहास, हमने हिंदी का हमारा कोर्सेस ऑफ स्टडीज में थे, तो हमको लगा कि वो तो नहीं आएंगे, वो कभी नहीं आएंगे, इतना बड़ा राइटर, बड़े बंगलों में रहते होंगे और कुत्ते रहते होंगे, दरवान रहते होगा, और हमको कोई छोड़ेगा भी नहीं उनको मुलाकात करने के लिए, वो आएंगे कैसा, वो आएंगे भी तो भूलेंगे हमारा आने जाने का फ्लाइट खर्चा, वहाँ पे स्टार में, स्टार होटल में रहना, ये सब बोलेंगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगा।
तो लेकिन मैं गया, इंडियन एयरलाइंस सब था, उनके जगह से मैंने सुना कि जाने आने का खर्चा 3,000 के आसपास होता है, और उस समय कलकत्ता और भुवनेश्वर में एक ही फ्लाइट चलता था और कहीं पे फ्लाइट नहीं चलता था। तो मैं उसी दिन से 1.5 साल मुझे लगा हर दिन 10 रुपया 20 रुपया छोटा सा कॉइन भी हो, बादल सरकार बोल के एक थैली करके वहां पे डालना शुरू किया। जब इसमें 3,500 रुपया हो गया 1991 में, तब मैं उनका जो किताब में जो छपाया था बाकी इतिहास में देखा था, वन ए प्यारी रो, आज तक भी याद है, वन ए प्यारी रो, उसी को लेके मैंने गया। मैं सोच के गया कि एक बड़ा सा बंगलो होगा और दरवान होगा, और वो एक छोटा सा खिड़की में वो पूछेगा किसको मिलना चाहते हो, और मैं बोलूंगा बादल सरकार, तो बोलेगा कि चिरकुटी दे दो, हम बोलेंगे साहब बोलेंगे तो आप जाएंगे अंदर, नहीं तो नहीं जाएंगे। ये सोच के मैं तैयार होके गया था, इसीलिए ही मैंने लेके गया था वो थैली आज इट इज, उसको कुछ ना करके, जो कॉइन्स पत्ता जो भी था उसमें, एक 2 रुपया का, 5 रुपया का, 10 रुपया का नोट जितना भी था सबको बांध के लेके गया था। मैं ये पूरा डायलॉग मुखस्त करके गया था कि मैं जाऊंगा, लंब होके गिर जाऊंगा, वो तो लॉन में बैठते होंगे एक दोला में, मैं जाके पूरा उसको रख के मैं गिर जाऊंगा, बोलूंगा सर मुझे ना मत कीजिए, आपसे ट्रेनिंग लेना है, मेरे पास आने जाने का फ्लाइट खर्चा ही है, और आपका रहने के लिए कोई होटल में बुक नहीं कर सकता, आपको कैसे भी हो आपको आना है, आपने इतना पैसा रोजगार करते हैं तो उसमें से कुछ ना पैसा हमको भी डोनेट कर दीजिए इसी माध्यम से, लेकिन आपको आना ही है, आई वॉन्ट टू गेट ए ट्रेनिंग फ्रॉम यू। ये सब मुखस्त करके मैं गया था, लेकिन जब ढूंढा वन ए प्यारी रो, तो रो में गया तो देखा कहीं पे भी छोटा सा भी जगह नहीं है जहां पे कोई गार्डन बना सकता है। तो धीरे धीरे मैं एक जहां पे वन ए लिखा गया है वहीं पे कॉन्सेंट्रेट किया, देखा कि बहुत पुराना 3 मोहल्ले का बिल्डिंग है, चारों तरफ लग के उनका दूसरा बिल्डिंग भी है, अंदर पूछा कि ये बादल सरकार के घर है, तो उन्होंने बोला हाँ। तो मैं झम से पूरा मेरा एकदम घाम निकल आया, मैंने बोला क्या है, मैं कहाँ, दूसरे कोई बादल सरकार तो नहीं है ये, मैं जो सोच के आया था वो तो दूसरा होगा शायद, ये कभी नहीं हो सकता, लेकिन मैं तो गया हूँ। बोला मैं बोला थोड़ा मैं जानना चाहता हूँ, उनके उनसे भेंट करना चाहता हूँ। मैं पूछा कि वो नाटक करते हैं, वो महिला बोले कि हाँ हाँ वही वही है। तब मैंने सोचा कि हाँ मैं ठीक रास्ते में, लेकिन ये क्या है, मैं क्या सोचा था, ये बाकी इतिहास लिखे हैं, ये पगला घोड़ा लिखे हैं, नहीं नहीं नहीं, ऐसा सोच के मैं ड्राइंग रूम में बैठा रहा। उसके बाद एक लुंगी और ये एक गंजी पहन के एक बूढ़ा आदमी आए और बैठ गए नजदीक में, था बेड था वहीं पे बैठ गए, बोले कि किसको बोलिए। मैंने बोला नहीं मैं बादल सरकार से भेंट करना चाहता हूँ, तो उन्होंने बोला मैं ही बादल सरकार हूँ। मैं तो पूरा एकदम फिर से दोबारा झटक लिया, अरे मैं क्या सोचा था, वो डोली वाला कहाँ गया, मैं तो उनके पैर में पड़ना था, ये ऐसा आ गया कि ये एक नौकर जैसा दिखते हैं, घर का नौकर जैसा, पिछले साल का, बहुत साल पहले का। तो मैं बोला ठीक है, उनको मैं जो भी मुखस्त करके गया था मैं सब बोल दिया वहीं पे, और उनके पैर में जाके वो थाली रख दिया, बोले देखिए यही है, प्रमाण देने के लिए कि मैं 1.5 साल लगा, आप देखिए मैं ये करके लाया हूं, मेरा ऑनेस्टी उतना है कि आपको जाना है। तो उन्होंने देखे मुझे, थोड़ा समय देखे और हंसे, हंसने के बाद इन्होंने बोला कि तुमको कौन बोला मैं फ्लाइट वाला हूं, कौन वाला, मैं बंगलो वाला हूँ। मैंने बोला नहीं मैं तो सिनेमा देखा हूँ, और आपका तो मोहन राकेश ये सब लोगों के साथ, गिरीश कर्नड के साथ आपका कनेक्शन है, और आपका नाटक हिंदी में छपा है और बहुत सारे भाषा में छप गया है, और हमारे कोर्स में पढ़ रहा है, और मुझे वो नाटक का जो शैली है वो भी इतना उन्नत लगा कि मेरा ग्रेजुएशन प्रोडक्शन के लिए उसका एक अंक को मैंने उड़िया में ट्रांसलेट भी कर दिया है, तो मैं कभी सोचा नहीं था आप लिखेंगे। तो उन्होंने बोला कि नहीं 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 डोंट वरी,
आई एम ए थर्ड क्लास पर्सन, बट तुमने इतना पैसा इतना समय लेके लिया है, मैं जाऊंगा लेकिन मैं ऐसा नहीं जा पाऊंगा, तुमको मुझे पहचानना है, मैं तुमको जानना चाहता हूँ। झट से मैंने बोला, सर मुझे मत बोलिए कि मैं कम्युनिस्ट पार्टी का मेंबर हूँ। क्योंकि मुझे ये भी मत पता था कि किसी ने बता दिया था कि ही इज ए लेफ्ट माइंडेड पर्सन, परहैप्स ही इज ऑल्सो वर्किंग फॉर सीपीएम। वहां पे तो 25 साल 20 साल हो गया है, सीपीएम का राज है, तो ऐसे होंगे। तो मैंने बोला, सर आप वो कंडीशन मुझे मत डालिए, मैं कम्युनिस्ट पार्टी का मेंबर का नहीं हूं, तब भी आपसे मुझे लेना है ट्रेनिंग। तो उन्होंने फिर से हंसा, बोला नहीं, डोंट वरी, तुम क्यों ऐसे पूछ रहे हो? तो मैं उनको बताया ये जो किस्सा सफदरजंग का। तो उन्होंने बोला, डोंट वरी, तुमको ये उत्तर देना चाहिए था कि यस थिएटर इज पॉलिटिक्स, बट इट इज नॉट ए पार्टी बेस्ड पॉलिटिक्स, इट इज ए पॉलिटिक्स। तुमको नाटक में किसी ना किसी को तो सपोर्ट करना ही है, चाहे गरीब को सपोर्ट करो, चाहे हस्बैंड को सपोर्ट करो, चाहे श्रमिक को सपोर्ट करो, चाहे जमींदार को सपोर्ट करो, जो भी करो, एक स्टोरी में तुम्हारा अंत में किसी को तो विलेन और किसी को हीरो बनाना ही है, और जिसको हीरो बनाते हो उसको तो सपोर्ट करते हो, वही सपोर्ट करना क्या पॉलिटिकल एक्शन नहीं है? इतना सुंदर से 2 लाइन में ये बुझा समझा दिया, तो मेरा पूरा आंखें खुल गया। सर आपको जाना है मेरे साथ और यही बताना है, आप चलिए मेरे साथ, कैसे भी हो, आप जैसे भी हो, मैं रहता हूँ। बोले नहीं, मैं इतना जल्दी से नहीं जा पाऊंगा, आई विल गो व्हेन द टाइम कम्स, डोंट वरी। तो उनको झट से मैं चला गया, और उसके बाद मैंने देखा कि सफदर का मर्डर तो हो गया। मैं उनको फिर से फोन करके बताया कि सर उसका पहला दिन का जो ये है जन्मदिन है, उसको नेशनल स्ट्रीट थिएटर डिक्लेयर हुआ है, आप थोड़ा आ जाइए, और मुझे उसको उत्तर नहीं दे पा रहा हूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे बहुत अच्छा लगता था वो आदमी, लेकिन उनको मैं उत्तर नहीं दे पा रहा हूँ जो पोस्ट कार्ड पे लिखने के लिए बोले थे। सो आई लव हिम, सो आई वॉन्ट टू सेलिब्रेट हिज बर्थडे। तो इसीलिए मैंने कन्विंस कर दिया, तो उन्होंने हमारा जो पहला 1991 का अप्रैल में उन्होंने आए, और उन्होंने आके हमें भाषण दिया, उसके बाद बोला हाँ अभी आई एम कन्विंस्ड कि तुम मेरे से ट्रेनिंग ले सकते हो। तो उन्होंने उसके बाद ट्रेनिंग लेने के लिए देने के लिए आए, और फिर ट्रेनिंग देने के बाद हमने बोला, सर आपने जो ट्रेनिंग दिया उसमें हमारा मन नहीं भरा, हमको कुछ कुछ चीज में हमको लगता नहीं कि आप जो बोल रहे हो वो सच में करते हैं क्या, आपको कुछ करके दिखाना है। तो हमने एक फेस्टिवल बनाया, हमारा पहला जो पीपुल्स थिएटर फेस्टिवल जो अब अभी 23rd होने वाला है, उसका पहला जब हुआ था वो, उसमें वो आए शताब्दी ग्रुप को लेके, खुद एक्टिंग भी किया, उन्होंने 2 नाटक किया जो है होट्टोमाला रोपारे और मिचील, ये पुराने टीम था उस समय, तो उस टीम के साथ इन्होंने नाटक करके भी इन्होंने गए। तो ये मेरा जो थिएटर का जो पॉलिटिक्स के साथ क्या कनेक्शन है, इसका जो आई ओपनर है वो बादल सरकार है, और ये मैं मानता हूं कि हाँ पॉलिटिक्स इज ए पार्ट ऑफ थिएटर बट नॉट पार्टी बेस्ड पॉलिटिक्स। ये सोच जो है वो बाद में आया, वो बचपन का यंगस्टर समय का नहीं है, हम पता नहीं था एबीवीपी क्या है, एबीवीपी एक्टिव था हमारे समय में भी, और डीएसओ भी था, एसयूसीआई भी था, ये सब थे हमारे चारों तरफ। जब वोट आता था कॉलेज में, ये लोग आजकल के समान नहीं, वो लोग छुपके जैसा कुछ कुछ लोगों को सपोर्ट करते थे, कोई ऐसा नॉर्मली कोई भी कॉलेज का कॉन्टेस्टेंट पहले से नहीं बताते थे कि वो किन के कैंडिडेट है, ओनली एबीवीपी वाज समहाउ लिटिल बिट एक्सपोज्ड उस समय, और एसीसीआई भी थोड़ा कुछ मतलब एक्सपोज था, लेकिन और कोई भी एक्सपोज नहीं थे। और आजकल तो पूरा पार्टी के तरफ से ही कोई कौन खड़ा होगा प्रेसिडेंट में, सेक्रेटरी में, ये सब निकलता है। चलो हो गया? शुभजी, हाँ सर, मेरा एक क्वेश्चन था कि एक थिएटर वर्कर का लाइफस्टाइल कैसा होना चाहिए?
मैंने थोड़ा सा उसका उत्तर मैंने दिया हूँ फैमिली के संदर्भ में। लाइफस्टाइल का मतलब ये होता है कि अपना जीवन का जो लाइफस्टाइल है इसको कभी भी असामाजिक नहीं करना है। मतलब तुम कुछ बोलोगे मंच में और करोगे उसका कॉन्ट्राडिक्शन, ऐसा नहीं होना चाहिए किसी भी कारण। मंच में महिलाओं के सपक्ष में बोलोगे और घर में आके उसका उल्टा करोगे। अपने माँ का क्या दुख नहीं समझोगे, अपना पिताजी क्या कर रहे हैं, अपना बहन क्या कर रहा है, उसको ध्यान नहीं दोगे तो कैसे होगा। तो लाइफस्टाइल जो है उसमें कुछ अपना फिलोसॉफी बनाना है, जैसे कि मैं खुद एक अच्छा इंसान बनूं। सबको ये मालूम नहीं होता है कि मैं जो भी करता हूं उसका इम्प्रेशन एक तैयारी होता है, चाहे वो इम्प्रेशन मेरे पास वापस आए ना आए। मैं जाता हूं कहीं भाषण देता हूं, वहां पे 500 लोग होते हैं, 500 लोगों से 3-4 लोग मेरे संबंध में होते होंगे, लेकिन और जो 400 लोग हैं उनके भीतर एक इम्प्रेशन जाता है। उनको पता होता है ये बहुत बोरिंग करेगा अभी, ना ना ये बहुत अपने बारे में बोलेगा, नहीं, वो बहुत अभी करके दिखाएगा, नहीं वो अभी बहुत जल्दी खत्म कर देगा, नहीं वो जो बोलेगा बहुत ऑनेस्टली बोलेगा, ऐसा एक इम्प्रेशन हो जाता है। तो इसीलिए अपना दूर दूर के लोग जो पास में नहीं है उनका इम्प्रेशन क्या होता है उसको नजर में रखते हुए खुद को संभाल के आगे चलना है। सपोज सब लोगों ने, मैं जब सोता हूं, मैं रात में 3 बजे सोने से भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इफ देयर इज ए वेरी बिग प्रॉमिस एंड ए प्रोग्राम और समथिंग सम मूवमेंट टू राइट बी रेडी एट 6 o'clock morning। दूसरे लोग जो फिक्स करते हैं वो करते नहीं होंगे, लेकिन मैं 5 बजे कैसे उठूंगा, कैसे मैं मेरा नहाना धोना सब खत्म करूंगा, एकदम तैयारी होके 6 बजे मैं कैसे रिपोर्ट करूंगा, ये मैं करता हूं, मैं उसमें ढीला नहीं देता। लोग कभी कभी चौंकते हैं, बोलते हैं भाई आप सब, आप तो लेट राइजर बोल के हमारा इंप्रेशन हो चुका है, लेकिन लेट राइजर होने के बाद भी, इतना समय जाने के बाद भी आप सडनली 6 बजे अनुगुल जाने के लिए तैयार हो गए। छोटा सा शहर है, नजदीक है, बट स्टिल आई बिकम रेडी। इट इज नॉट दैट माई फ्लाइट इज देयर सो आई हैव टू बी रेडी, ऐसा नहीं है। तो इसीलिए खुद का जीवन में कुछ ना कुछ श्रृंखला होना चाहिए। बहुत बड़ा बुरा चीज यह है कि अभी थिएटर का जो सामाजिक रूप है, सबको लगता है कि जो थिएटर में जाता है वो पूरा एकदम नष्ट हो जाता है, कुछ ना कुछ खराब उसके पास आ जाता है। वो सिगरेट जरूर पिएगा, वो दारू जरूर पिएगा, वो जरूर कुछ ना कुछ गोलमाल करके आएगा, जरूर रात 12 से पहले नहीं लौटेगा, तो ये सब, और जरूर घर से कुछ लेके बाहर बेचेगा, बोलेगा कि मेरा आज कुछ देना है तो मुझे दे दो। ये सब जो होता है इसको थोड़ा हमको बदलने का जरूरी है, सो दैट पीपल विल स्टार्ट लविंग थिएटर और थिएटर पीपल। दे डू लव थिएटर लेकिन दे नेवर रियली लव थिएटर वर्कर सो मच कि मैं अपना बच्चा को भी नाटक करने के लिए भेज दूं, ऐसा नहीं होता है। हमारे तो इधर अभी भी रिवाज है कि बहुत सारे छोटे छोटे शहर में, बहुत सारे नॉर्मली, ये नॉर्मल ट्रेडिशन है कि कोई नाटक के कोई नारी चरित्र है तो पैसा दे के बाहर से बुलाओ, अपनों से कभी ट्राई नहीं करते। बहुत कम संस्था है जो अपनों से ट्राई करते हैं। तो इसीलिए हमारे ऊपर जो विचार है, सब दूसरों का जो इम्प्रेशन है उसको बदलने के लिए जो भी लाइफस्टाइल कुछ होना है करने दो। सपोज यू आर, यू मे डू अदर थिंग्स बट यू आर डूइंग योगा एवरी डे मॉर्निंग इन योर रूफटॉप। बहुत सारे लोग देखेंगे और सोचेंगे कि ना ये योगा करता है, इसका मतलब है उसके पास कुछ दूसरे ढंग है, कुछ कुछ ना कुछ प्लस पॉइंट वो निकालता है उसमें से। तो बस अब मेरे लिए लाइफस्टाइल वही है, ऐसा कोई रूल्स रेगुलेशन का बात मैं नहीं बोलूंगा, बट कुछ ना कुछ श्रृंखला होना चाहिए।
नाटक जब रिहर्सल का समय जो है उस समय को कभी भी तोड़ना नहीं। और मैं बार बार बताता हूं कि नाटक सिखाता है कि प्रोमिज करते हो तो उसको रखो, क्योंकि हम जब डिक्लेयर करते हैं कि दिसंबर में इतना तारीख से हम हमारा फेस्टिवल शुरू करेंगे, और पहला दिन वो नाटक होगा, दूसरा दिन वो नाटक होगा, कौन तुम्हारे ऊपर विश्वास करके आ जाता है? क्यों आएगा ये? क्यों नहीं सोचेगा कि पहला दिन जो जो नाटक है उसका कोई ना कोई कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, वो रुक जा सकता है, वो नाटक बंद हो सकता है, बंद होने के लिए बहुत सारे कारण है, तभी भी क्यों तुमको मदद करता है? तो इसीलिए यही, लेकिन हम जब बोल दिया कि उस तारीख में वो नाटक करना है तो हम सब उसके हिसाब से पूरा एकदम जबरदस्त लड़ाई जैसा लग जाते हैं, अपना सब कुछ भूल के लग जाते हैं कि उस दिन नाटक करना है। तो ऐसे ही ये क्यों होता है? क्योंकि कीप ए प्रोमिज, इट इज ए काइंड ऑफ अंडरस्टैंडिंग की कीप ए प्रोमिज। तो वो प्रोमिज ओनली नाटक के लिए नहीं होना चाहिए। मैं तुमको बताया सपोज कि कल 11 बजे तुमको मिलना है तो यू हैव टू मेक इट। सपोज तुमको बोलना है कि भाई तुम मुझे थोड़ा फोन कर दो, लेकिन तुमको फोन करने में देर कर दिया, ये इट्स नॉट ए कीप ऑफ प्रॉमिस। सो बहुत सारे होता है ना रिहर्सल में, कोई किसी ने आके देर से पहुंचा या नहीं पहुंचा, अगले दिन उसको पूछेंगे तो पूरा हिस्ट्री बता देगा, पूरा स्टोरी बता देगा क्यों नहीं आया। लेकिन यू हैव ब्रोकन ए प्रॉमिस, सो इट इज योर ड्यूटी टू एक्सप्लेन मच बिफोर द मोमेंट यू ड्रॉप द आइडिया टू गो टू रिहर्सल। उसी समय तुमको फोन करके तुम्हारे तरफ से करना चाहिए। हम क्यों ढूंढेंगे भाई कहां पे हो, कितना समय लगेगा और पहुंचने के लिए, हम क्यों बोलेंगे पूछेंगे? रिहर्सल से क्यों फोन जाएगा तुम्हारे पास? तुमको रिहर्सल को ढूंढ के बताना है कि मैं क्यों देर कर रहा हूं, बिकॉज आई एम नॉट कीपिंग ए प्रॉमिस। तो कीपिंग ए प्रॉमिस इज ए वेरी वैल्यूएबल इंपॉर्टेंट पर्सनल और ग्रुप का चीज है, जो पर्सनालिटी में अपना जीवन दैनिक जीवन में उसको लाना चाहिए। शीला ये सब क्या तुम्हारे भीतर, तुमने रिहर्सल कर दिया, मुझे रिहर्सल करने के लिए नहीं दिया, कौन बोलेगा, कौन सा गोली कहां से लगेगा, कौन सा गोली ठीक ठाक से लगेगा, ये सब बांट लिया तुमने। अच्छा बोलो शीला जी, बोलो। नहीं सर ऐसा नहीं है। सब्जेक्ट ऑफ योर ड्रामा? ये तो दो अलग अलग बात है। सब्जेक्ट का बारे में पहले बता देता हूँ, उसके बाद में उसका फ्यूचर का बात करेंगे। सब्जेक्ट का ये है जो वर्तमान है जो चलता है कि मैं सब्जेक्ट को पहले, हमारा नाटक का जो पहला नाटक था वो था काबुलीवाला। तब हमारे ऊपर एक दोष आया कि भाई जो लोग नाटक पढ़ते हैं ना वो वही विदेश का कोई नाटक का ट्रांसलेशन होता है, नहीं जो अलग देश का, कोई विजय तेंदुलकर का, कोई मोहन राकेश का, कोई गिरीश कर्नाड का, कोई बादल सरकार का नाटक का ट्रांसलेशन होता है, नहीं तो कुछ ना कुछ ऐसे क्लासिक लोगों का ही नाटक करते हैं, कोई अपना जीवन का अपना मिट्टी का कुछ नहीं करते। क्या उड़ीसा में उड़िया नाटक अच्छा नहीं है? ऐसे एक प्रश्न आया था। तो हमने उसी दिन ही, पहला दिन ही हमने शपथ लिया कि हमने हमारे जीवन में जब भी नाटक करेंगे कोई ट्रांसलेशन नहीं लाएंगे, नहीं तो मैं फिदा हो गया था रविन्द्र ठाकुर के ऊपर। और अभी भी जो काम मैं करता हूं मुझे लगता है कि रविन्द्र ठाकुर उनके समय में वो वही काम करते थे। वो जीवन का समस्या को लेके बहुत अच्छे ढंग से कैप्सूल बना के, डेकोरेटिव कैप्सूल बना के, वो दुनिया के लोगों को मेडिसिन देने के लिए अच्छे अच्छे नाटक लिखे, बहुत नाटक नहीं लिखे लेकिन जितना नाटक लिखे वो सब इफेक्टिव मेडिसिन है, जो आज के जमाने में भी वो रोग है और उसके लिए भी मेडिसिन बन सकता है। वो इतना दूरदृष्टा थे, उनका मुक्त धारा देखने के बाद ही पता चला कि अरे अभी हम सोच रहे हैं कि मेधा पाटकर ठीक बोल रहा है या भूल बोल रहा है, हमारे भीतर प्रश्न होता है।
अरे मेधा पाटकर जो बोल रहा है वो तो 150 साल पहले वो बोल चुके हैं कि भैया डैम प्रोजेक्ट इज ए रॉन्ग प्रोजेक्ट। कोई भी मुक्त मुक्त धारा जो है, जो धारा बहता है उसको रोकना बहुत बड़ा गलत बात है, चाहे जो भी बेनिफिट उसमें मिले। बट ही हैज टोल्ड इट एंड ही हैज प्रूव्ड इन द प्ले कि वो क्या होगा उसके बाद, इकोनॉमी में कैसा तफात होगा, जिनके पास जल जल जाएगा, जल सेचन जाएगा, वो लोग कैसे अच्छा रहेंगे, और जहाँ पे बहता था और बंद हो गया पानी वहां पे कैसा हैरान हो जाएंगे मछुआरा लोग, बहुत सारे लोग, ये सब तो उसमें है सब। तो उनका जो बताना, सब्जेक्ट चॉइस करना जैसा लोगों का जीवन का था, ऐसे ही हमने शपथ लिया कि हमने लोगों का जीवन से ही विषय लेंगे। और कभी कभार उस जीवन का ऑलरेडी कुछ हमारे साहित्य में है, हमको कुछ लगता है कि अभी इसी थीम के ऊपर हमको नाटक करना है, लेकिन उसका स्टोरी मन में आने के लिए स्ट्रगल होता है, तो हमने साहित्य को पकड़ा है, उड़िया साहित्य। इसीलिए बहुत सारे बड़े बड़े साहित्यकार का कुछ कुछ अच्छे अच्छे स्टोरी को लेके भी हमने नाटक किया। और जब हम मनुष्य का जीवन का स्टोरी लेते हैं या सब्जेक्ट लेते हैं, तो हम उस सब्जेक्ट को नजदीक से देखना पसंद करते हैं। भुवनेश्वर में रह के डेस्क के ऊपर लिखने वाले जैसे करते हैं, ऐसा नहीं करना मेरे लिए, उसको अनुभूति करना है। तो इसीलिए हम जाते हैं, गांव में रहते हैं, घर में रहते हैं, और ये धीरे धीरे ऐसा आ गया कि सब्जेक्ट के हिसाब से हमने देखा कि जितना नाटक होता है एक साल में, उसमें से ऑलमोस्ट 80-90% नाटक सब फुल पैंट 60 बालों का समस्या के ऊपर है, धोती बालों का समस्या के ऊपर नाटक नहीं है। बहुत कम नाटक दिखता है जिसमें जो धोती वाले निकलते हैं कैरेक्टर होके और उनके जीवन का कहानी है, ये बहुत कम होता है, क्योंकि राइटर सब लोग तो शहर में बैठे, उनका जब जीवन जो बचपना में जो देखते थे गांव का चीज, उसको थोड़ा सा कुछ लाके मन में कुछ लिखते थे, लेकिन अभी का क्या चल रहा है उनके पास इंफॉर्मेशन भी नहीं है, लेकिन भरा हुआ है। अभी तो कॉन्फ्लिक्ट ज्यादा हो गया, पहले पहले कम था, अभी तो हर समय हर मोमेंट में एक एक घटना हो रहा है हर जगह पे। तो इसीलिए हमने सोचा कि हम जहां पे हम करना नाटक करेंगे सब्जेक्ट, वही सब्जेक्ट को एड्रेस करेंगे जिसका बारे में अदर सोशल वर्कर हो, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हो, इन्होंने भी सोच रहे हैं, और दूसरा हमारे पास उसमें नाटकीयता के लिए कुछ घटना है, आंखों के लिए कुछ घटना है। तो हम जाते हैं, वहां पे रहते हैं, उनके पास होते हैं और वहां से सुनते हैं उनका हिस्ट्री, उनका ज्योग्राफी, उनका जो पॉलिटिक्स, उनका सोशियोलॉजी, ये सब हम रिकॉर्ड करते भी हैं, और उन वहां से भी कुछ कलाकार लोगों को तैयार करने के लिए बुलाते भी हैं, और वहां के कुछ मास्टर लोग भी होते हैं तो उनको भी बुलाते हैं कि डांस मूवमेंट सिखा दो आगे, वहां का फोटो लेके देखते हैं कि वहां का पहनने का चीज क्या है, उनमें कौन सा कलर उनके आंखों में ज्यादा आता है, उनका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, घर का आर्किटेक्ट क्या है, कहाँ कहाँ क्या क्या स्टाइल का लैंडस्केप वहां से मिलता है, ये सब हमको स्टडी करते हुए ही हमारा नाटक को तैयार करने के लिए मजबूती मिलता है और डायरेक्ट अनुभूति मिलता है, उसी को लेके हम इसी सब्जेक्ट के ऊपर नाटक करते हैं। और दूसरा जो बोला क्या है, भविष्य, अभी प्रेजेंट सर, भविष्य नहीं सर, फ्यूचर नहीं सर, हम बोले कि व्हाट इज द फीचर्स ऑफ योर थिएटर, फीचर, यस सर, ओ फ्यूचर नहीं, नहीं सर, तब तो ठीक है, तो फ्यूचर बाकी है अभी सर, मैंने बोला आ गया तो शायद काम खत्म हो गया और नमस्कार भी बाकी रहेगा। ये तो फीचर का बात कर रहे हो, मतलब फीचर का मतलब क्या, तुम क्या समझते हो फीचर का अर्थ क्या है सर? हम सोचते कि फीचर्स मतलब स्पेशलिटी, मतलब कैसे देखेगा आदमी नाटक, देखेगा कैसे पता चलेगा ये सूरज सर का ही नाटक है? ओ ये तो तुमने तो होता है सर, समझ रहे हो, ये तुम्हारा ये जैसे क्या बोलते हैं उसको, सिग्नेचर, हाँ सर सिग्नेचर बोल सकते हैं, हाँ सर सिग्नेचर बोल सकते हैं, पूछ रहे हो? नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, नाटक का हमारा जो अपना खुद का अप्रोच, जो स्टाइल है
उसको देखने में जो हम सोच रहे हैं ना, उसमें से दो तीन चीज को हमने ज्यादा ध्यान दिया। पहला चीज ये है कि जो भरत नाटक को लोग देखने के लिए आते हैं, सुनने के लिए नहीं। हम कभी नाटक करने के समय में बोलते नहीं कि हम नाटक करते हैं प्लीज सुनने के लिए आइए। हम हर समय बोलते हैं कि नाटक करते हैं प्लीज देखने के लिए आइए। जब दिखाने के लिए बुला रहे हो, और देखना जो चीज है सुनने से ज्यादा पावरफुल होता है, इसका मतलब है तुम हमको लंच में बुलाए और लंच में बुलाओगे लेकिन तुम ब्रेकफास्ट दे दोगे, तो कैसे होगा? हम जाएंगे देखने के लिए लेकिन सुनाओगे ज्यादा, ऐसे कैसे हो सकता है? सुनाओगे ज्यादा तो फिर हमको वो भाषा चाहिए, वो चाहिए, ये चाहिए, सब होगा। तो इसीलिए थिएटर का लैंग्वेज जो है वो देखने का लैंग्वेज होना चाहिए। और भरत मुनि ने जब 2500 साल पहले दिया था, उसमें चार ढंग का अभिनय का बात किया। चार ढंग में क्या दिया? एक दिया आंगिक, जो देखने के लिए है। एक दिया वाचिक, जो सुनने के लिए है, लेकिन वो वचन भी ओनली डायलॉग नहीं है, उसमें से करके खांसी भी है, करके सुसुरी बजाने का भी शब्द भी है, बहुत सारे साउंड इफेक्ट भी मुंह से भी निकलता है, ये वाचिक अभिनय के अंदर आता है। फिर तीसरा जो होता है वो आहार्य। आहार्य का मतलब क्या होता है? मंच सज्जा, वेशभूषा, उपकरण, ये सब आंखों के लिए है। इसको इस्तेमाल करके कैसे तुम नाटक करते हो, आहार्य को इस्तेमाल करके। ये पार्ट को मेरे मुझे लगता है कि बहुत सारे नाटक डायरेक्टर भी हो, राइटर भी हो या दल भी हो, उन्होंने थोड़ा सा नजरअंदाज करते हैं ये जो ये पार्ट में। और अभी अभी पिछले 5-10 साल में उसका सेंसिटिविटी बढ़ा है, इसीलिए उसको एक स्टाम्प दे के बोल रहे हैं कि वो डिजाइंड प्ले है, ये डिजाइन के ऊपर निर्भर करते हैं। ये नहीं है, ये एक्चुअली एक्टर को आहार्य अभिनय करने के लिए मदद करना होता है। ये सब चीज सेटिंग्स होता है अभिनय को मदद करने के लिए, कॉस्ट्यूम होता है अभिनय को मदद करने के लिए, जितने सारे ये सब चीजें आंखों के लिए है। तो अभी आंखों के लिए कैसे करना है अभिनय का शैली और कैसे करना है अपना डिजाइन, इसी के ऊपर हम नजर देके काम करते हैं। और उसी के ऊपर हमारा जो स्पेशलिटी है, जो अलग तुम जो ढूंढने के लिए क्या मिलेगा तुम पूछ रहे हो, वो चीज दो तीन चीज मिलता है। जैसे कि पहला तो चीज ये है कि हम तो ठेका ले लिया कि हम गांव के लिए ही नाटक, गांव का बारे में ही नाटक करेंगे, तो हमारा विजुअल में ज्यादा धोती वाला आएगा, देसी देसी चीज आएगा, गांव का परिवेश आएगा, गांव का जीवन का चीज आएगा, और गांव में जो जो चीज पारंपरिक रूप में रहा है वो चीज सामने आएगा, ये सब ज्यादा देखने को मिलेगा, उसका डांस मूवमेंट, उसका उपकरण, ये सब चीज देखने को मिलेगा। दूसरा कि हमारे नाटक में जैसे सेटिंग्स का बात कर रहे हो, जब हमने थोड़ा इम्प्रोवाइज किया है कि शहरी दर्शक लोग जो सेटिंग्स के साथ बहुत जुड़ाव है उनको हम सेटिंग्स दिखाएंगे, लेकिन जो विदेशी मंच का जो सच वाला सेटिंग्स को नहीं लेंगे। तो हमारा जो सेटिंग्स होगा वो सेटिंग्स सच में क्या है देखने में पता नहीं चलेगा, लेकिन उसको व्यवहार करते करते सबको विजुअल मिलेगा कि हाँ अभी ये घर है, हाँ ये हाट है, हाँ ये है पानी है, ये क्या है, वो सेटिंग्स के ऊपर व्यवहार करते करते देखने को मिलेगा। तो उसी सेटिंग्स को आप नॉन रियलिज्म को तरफ लेने के लिए स्काउट का लाठी और स्काउट का धागे, इसको लगा के हम हमारा परिवेश तैयार करते हैं। ये हमारा यूनिकनेस है जो दूसरे दूसरों से थोड़ा फर्क है। और तीसरा, हम इसमें ज्यादा से ज्यादा हम दो किस्म का नाटक करते हैं। एक नाटक हम साइकिल में लेते हैं, गांव में करते हैं। तो अभी धीरे धीरे ऐसा हो गया कि साइकिल में जाके कोई नाटक करता है तो वो नाट्य चेतना ही होगा, ऐसा ऐसा हो गया है। तो गांव में साइकिल एक्सपीडिशन करना, ये एक हमारा एक दूसरा रूप है, और जिसमें बिना सेटिंग्स में बॉडी को ज्यादा सेटिंग्स जैसा यूज करते हुए एक फिजिकल थिएटर जैसा इसको हम इस्तेमाल करते हैं। तो
तो वो उधर है, और शहर के वो छोटा नाटक होता है, और शहर के लिए उसी छोटा नाटक को बड़ा करके शहरवासियों को एक मुखी मंच में हम करते हैं, जो भारतीय मत में है। जो भारतीय मंच का जो नाट्यशास्त्र के अनुसार दो द्वार नेपथ्य पीछे होना और दो द्वार के हिसाब से अभिनय स्थल को आना, इतना ही हमने भाषा ले लिया और हमने खुद का नेपथ्य स्टेज के ऊपर में रखा। ये हमारा यूनिकनेस है कि हमारा आर्टिस्ट तीन दीवार के भीतर घुस गया, मतलब डेढ़ घंटे के लिए वहीं पे बचना है, मरना है, जो भी करना है, तो डेढ़ घंटे के लिए नेपथ्य वहीं पे रहना है, उसके भीतर ही रहना है, तो वहीं से मैजिक निकलता है। तो ये हमारा एक दूसरा एक यूनिकनेस बोल सकते हो कि हमारा कोई भी स्टेज के ऊपर से बाहर नहीं जाता, वो लाइफ म्यूजिक हो वो भी अंदर है, वो ड्रेस चेंज का बात भी हो वही स्टेज के अंदर ही है, एक नेपथ्य बोल के छोटा सा एक सेपरेशन 3 फीट का होता है, उसके भीतर सब लोग रहते हैं। तो नेपथ्य डिजाइन इज ऑल्सो ए वेरी यूनिक डिजाइन ऑफ नाट्य चेतना। ठीक है भाई? सुबिला सुबिला, अच्छा, जब नाटक बनता है तब आप किस चीज को ज्यादा ध्यान देते हैं, सब्जेक्ट को या प्रोसेस को? पहला चीज ये होता है कि सब्जेक्ट जो होता है वो पहले से तैयार होता हो जाता है, नाटक का तैयारी का पहले भाग होता है सब्जेक्ट, उसमें फोकस रहता है, और प्रोसेस जो होता है वो प्रोसेस आरंभ से लेके अंत तक का को प्रोसेस बोलते हैं, ये पूरा का पूरा प्रोसेस होता है, मतलब सब्जेक्ट ढूंढना भी प्रोसेस के अंदर आता है, हम गांव जाएंगे रहेंगे वहां से कलेक्ट करेंगे ये सब प्रोसेस के अंदर आता है, हम क्यों जाएंगे वहां पे कैसे रहेंगे ये सब प्रोसेस के अंदर आता है। उसके बाद जब नाटक तैयारी होता है उस समय हम प्रोसेस के ऊपर ही ज्यादा ध्यान देते हैं कि कैसे क्रिएटिविटी निकलेगा, कैसे एक्टर को ट्रेनिंग दिया जाएगा, कैसे लोग सब लोग मन उनका कैसे पूरा कंसेंट्रेट होके आएगा, इसके ऊपर है, और उसका भी प्रोसेस में स्टेप बाय स्टेप हम आगे जाते हैं। पहले तो हम सब्जेक्ट ले लिया, उसके बाद उसको कैसे इंटरनलाइज करेंगे सब लोगों के भीतर, और सब लोगों के हिसाब से ही हम कैसे उसको निकालेंगे अपना सीन डिजाइन, और उसका पूरा का पूरा धीरे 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 सब लोग कैसे याद रखेंगे, उसके बाद कैसे खड़ा होके सेटिंग्स को कैसे यूज करेंगे और कैसा सेटिंग्स होगा, और ऐसे धीरे धीरे हम आगे जाते हैं, जो प्रोसेस के ओरिएंटेशन है। वी आर ए बिलीवर ऑफ प्रोसेस रादर देन ए प्रोडक्ट, हमको ये विश्वास है कि प्रोसेस ठीक ठाक रहे तो प्रोडक्ट अच्छा निकलेगा, और प्रोडक्ट अच्छा निकलेगा इसीलिए क्या करना चाहिए ये हम नहीं सोचते, हम प्रोडक्ट अच्छा लगेगा इसीलिए हम उस एक्टर को लेंगे, प्रोडक्ट अच्छा लगेगा इसीलिए वो डिजाइनर को लेंगे, प्रोडक्ट अच्छा लगेगा इसीलिए रविंद्र मंडप में ही नाटक करेंगे, प्रोडक्ट अच्छा लगेगा इसीलिए ही वो फेस्टिवल जाएंगे, प्रोडक्ट अच्छा लगेगा इसीलिए इसी ऑडियंस के सामने करेंगे, प्रोडक्ट अच्छा लगेगा इसीलिए हम इतना दिन रिहर्सल करेंगे, ये नहीं सोचते। हम सोचते हैं कि हम काम करेंगे धीरे धीरे, हमको भरोसा है कि जो निकलेगा वो अच्छा निकलेगा, और हमारे लिए ऑडियंस जो है वो मास है, ओनली क्लास नहीं है, वो मास के अंदर क्लास आता है। हमको चाहिए कि हमारा नाटक रिक्शा वाला जो अनपढ़ है वहां से लेके जो पीएचडी होल्डर बुद्धिजीवी है, जो एलीट क्लास है, जो एकेडमिशियन है, ये सब लोगों को एक ही स्तर पर बहुत अच्छा लगता है ये सुनने को मिले, सब लोगों को अच्छा लगना चाहिए, कोई बोलेगा नहीं कि मैं समझा नहीं, आपने क्या किया वो 3 नंबर सीन मैंने समझा नहीं वो क्या हो गया, ऐसा कोई भी नहीं बोलना चाहिए। वो बोलेगा हाँ मैं समझ गया, बहुत इंटरेस्टिंग लगा। जो एकेडमिशियन बोलेगा कि ये बहुत क्रिएटिविटी है, वो दूसरे दूसरे ये नाटक में ऐसे करना चाहिए था वो नहीं हुआ था, वो एनालिसिस करेगा दूसरे ढंग से। ভাই আমরা মানে কাজ করতে করতে সবসময় একটা কথা শুনি যে থিয়েটারে আমরা কম্প্রোমাইজ করি না,
থিয়েটার করতে গিয়ে আমরা কম্প্রোমাইজ করবো না। তো এই কম্প্রোমাইজেশনটা আপনার কাছে কিভাবে আসছে? আপনাকে কি কাজ করতে গিয়ে কম্প্রোমাইজ করতে হচ্ছে নাকি আপনি করছেন না, এই জায়গাটা নিয়ে যদি একটু বলেন আমাদের জন্য। ये जो शब्द है ना कॉम्प्रोमाइज, ये कॉम्प्रोमाइज एक डोमिनेंट फोर्स का ही होता है। मतलब तुम पहले डिसाइड करके कंक्रीट हो गए, उसके बाद वो कर नहीं पाते हो तो कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, ऐसे शब्द आएगा। लेकिन तुम भी फ्लेक्सिबल हो, तुम भी मिट्टी हो और वो भी मिट्टी है, उसको लेके जॉइंटली कुछ करना चाहते हो आगे जाने के लिए, और तुम कभी लीड करते हो तो कुछ समय वो भी लीड कर सकता है, इसको ऐसे स्पेस देते हो, तो इसमें कॉम्प्रोमाइज नहीं होता, वो रादर कॉम्प्लीमेंटरी होता है, वो कॉम्प्रोमाइज नहीं होता। लेकिन कॉम्प्रोमाइज तब होता है कि मैं ये चाहता था, ये नहीं हो पा रहा है, क्योंकि मेरे पास पैसा नहीं है, क्योंकि मेरे पास समय नहीं है, क्योंकि मेरे पास ओ एक्टर नहीं है, या एक्टिंग का क्वालिटी ऐसा नहीं है, ये वक्त नहीं कर पाता है, इसीलिए मैंने कॉम्प्रोमाइज करके ये कर दिया। मेरे पैसा होता तो मैं ऐसा सेटिंग्स लगाता, मेरे पास पैसा नहीं है इसीलिए कॉम्प्रोमाइज करके ऐसा कर दिया। मेरा चाहिए था 30 फीट बाई 40 फीट स्पेस चाहिए था, यहाँ पे आके देख रहा हूँ कि केपीआर हमको 20 फीट बाई 10 फीट दे रहा है नाटक करने के लिए, इसलिए मैं कॉम्प्रोमाइज किया। ये सब कॉम्प्रोमाइज वर्ड जो है वो पहले से फिक्स्ड जो आइडिया है वो पहले डोमिनेंट फोर्स जैसा यहाँ पे लगता है, वो धमकाता है, वो धमक देता है कि मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, तब ये कंप्रोमाइज शब्द सामने आएगा। लेकिन कंप्रोमाइज शब्द ये नहीं है, हमारे पास जो भी है, जो नॉर्मली मिलता है, जो हर जगह पे बिना धक्के में मिल सकता है, उसको लेके हमने तैयार कर दिया तो हो गया। कभी हमको मौका मिलता है एकेडमी ऑफ फाइन आर्ट्स में पूरा फ्लैट लाइट लगा के नाटक करना ही है, और वहां पे हम 20 लाइट यूज करते हैं, और कभी हम जाके नाटक करते हैं गांव छोटा सा शहर में जहां पे ऑडिटोरियम नहीं है, और वही नाटक ऐसे ही नाटक एग्जैक्टली वही नाटक शाम में करते हैं, और वहां पे हम 6 फ्लैट लाइट के लिए 6 हैलोजिन लगा देते हैं, करते हैं। I never will call this as compromise. It is not a compromise. क्योंकि हमने पहले से चावल के साथ दाल और आलू भरता खाने का अभ्यास कर चुके हैं, क्योंकि हमको पता है इतना तो मिलेगा जहां पे जाओ, और कभी कहां जाएंगे और वहां पे वो थोड़ा एक्स्ट्रा भाजी मिल जाता है, कभी वहां पे कुछ एक्स्ट्रा कुछ मिल जाता है तो खा लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन वहां पे जब सपोज हमने अभ्यास कर चुके हैं ऐसा शाकाहारी खाद्य, और कहां पे जाएंगे देखेंगे कि पूरा यहाँ पे भरा हुआ है नॉनवेज आइटम, तो वहां पे तकलीफ हो सकता है, लोभ में हम उसको खा लेते हैं तो हमारा टट्टी होगा, हमारा डायरिया हो जाएगा। तुम नाटक लेके जा रहे हो केपीआर में जितना लाइट है उसमें करने के बाद तुमको बोल दिया गया भारंगम में तुम्हारा सिलेक्शन हो गया, तुम्हारा नाटक होगा कमानी ऑडिटोरियम में, तुमने वहां पे जाके देख लिया, अरे बाप रे 500 लाइट है, आज जम जम जाएगा। जाके लाइटिंग रूम में बैठ के बोलोगे कि भाई वहां से लाल लाइट 4 दे दो, वहां से दूसरा लाइट यहाँ पे 10 दे दो, ये जो सामने वाला FOH है ना उसको और कुछ कर सकते हैं, और वहां पे हारमोनियम जैसा हम लगाएंगे हमारे फिंगर में जो लाइट बोर्ड में, क्या कर सकता हूँ और देखो क्या क्या कर सकता हूँ। करने के बाद तुम जो करोगे वो बदहजमी होगा, वो जरूर बदहजमी हो जाएगा, वो बहुत पुलाव खाना जैसा हो जाएगा, अरे हम तो भात साग खाने वाले हैं जो मिलेगा हर जगह पे। तो वहां पे जाके भी बोलना है कि नहीं हमको उतना ही चाहिए, तो एकेडमी ऑफ फाइन आर्ट्स जाने के बाद हम बोल देते हैं कि भाई आपको कुछ करना नहीं है, जस्ट फ्लैट लाइट दे दो, कहीं से भी दे दो, तुमको जहां पे मर्जी दे दो, तुम 4 लाइट करते हो तो भी चलेगा, 4 दे दो हैलोजन तो भी चलेगा, हमारा कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो उनको अच्छा लगता है और काम भी आसानी होता है और हमारे लिए भी कुछ चमकना जैसा नहीं होता। नहीं तो फिर 1-2 बार पुलाव खा लिया तो उसके बाद वही एक्टर लोग बोलेंगे कि हमको पुलाव खाना अच्छा लगता है, भात साग और नहीं खाना चाहिए, आप जैसे भी हो और 50 लाइट खरीद कर लो, ऐसे बोलेंगे। फिर केपीआर ढूंढेगा पैसा कहां से मिलेगा,
कहां से इतना लाइट लाएंगे। चलो और कुछ सोमनाथ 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 मोबाइल का क्वेश्चन तो आगे हो गया था तुम्हें कोड़े नहीं अच्छा नहीं सुनाई नहीं दिया सुनाई नहीं दिया प्रीति कुछ बोल रहे थे क्या सुबुची नहीं बे सुबिला ठीक है तुम कथा हां सुबिला तो अच्छा Why did you go the theater and go in search of another genre? तमरे तमरो बंगाली भाषा रे कुओ भाई मो एटा इंग्रजी तमरो जानि परु नै अच्छा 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 थिएटर रे चल भाई भाई हां थिएटर रे चलती पथे ना गिए अन्य धारार खोज केनो एलो ओ मतलब पुणे अत्र इतिहास को फेरवा दरकार इतिहास भूगोल सब एपट सपट काई करछो हम आनी के मते नमस्कार आड़ को पहुंचेला को तमे पुणे अत्र फेरौ छो कोछो प्रथम द्वितीय श्रेणी पढ़ पुणे अत्र अरे दशम क्लास पास करी सालोनी अच्छा हो सुनो ओके आप पहले तो मैं प्रोसिनियम थिएटर कैसा है उसको ही पढ़ना शुरू किया और पढ़ाई चलता रहा हमारा 6 साल। उसके बाद जब हम नाटक करने के लिए जब रेगुलर थिएटर करने का सोचा तो हमने जान लिया था और बादल जी ने हमारा आंखें खोल दिया था कि ये जो नाटक हमने पढ़ाई किया और जो अभी रविंद्र मंडप में हो रहा है ये सब विदेशी ढंग का नाटक है और स्वाधीनता संग्राम अभी चल रहा है कि हमारा नाटक को कैसे अंग्रेज से निकल के कुछ करना है अंग्रेजी के हाथ से कैसे निकालना है नाटक को। इसीलिए 1984 से 1994 तक एक स्कीम चला SNA के तरफ से दिल्ली से उसमें 92 में हमारा काठा नाटक का प्रोसेस आया सामने। उस समय उड़ीसा से हम नाटक कर रहे थे तो पहला मोटिवेशन था कि हमारा नाटक को कैसे प्रोसिनियम जो विदेशी शैली है उससे कैसे स्वाधीनता किया जाए हम स्वाधीनता संग्रामी बनेंगे ये हमारा शपथ लिया था। इसीलिए दूसरा ढंग का नाटक के लिए हमारा सोच शुरुआत हुआ। दूसरा उसको भारतीय बनाने के लिए क्या क्या करना चाहिए इसके लिए हमारे पास हमारा लोक नाट्य और हमारा जो नाट्य शास्त्र ये दोनों सोर्स था हमारे पास जो नाट्य शास्त्र को पढ़ने को मिला और लोक नाटक सब देखने को मिला। वो सब देखने के बाद हमको पता चला कि जो चीज हमने वेस्टर्न थ्योरी बोल के स्टैनिस्लावस्की ब्रेक्ट वो शेक्सपियर वांडन चेकअप ये सब जो बोलते हैं जो सब को हमको मुखस्त करना पड़ा एग्जामिनेशन देने के लिए ये जो लोग जो जो चीज बोले हैं ये सब चीज उड़ीसा के कुछ ना कुछ लोक नाटक में आज तक अभी तक भी जिंदा है प्रैक्टिस में है। अनफॉर्चुनेटली हमारा खुद का ढोल हम बजा नहीं पाए और हमारा चीज को कोई ट्रांसलेट करके दूर देश को फेंका नहीं इसीलिए भारत भी सारे पृथ्वी के हिसाब से नाटक के मैप में पीछे है लेकिन हमको एक नंबर में होना चाहिए क्योंकि ऐसा कोई भी देश नहीं है जहां पे नाट्य शास्त्र जैसा 2500 साल पुराना एक थिएटर मैनुअल एक थिएटर कंप्लीट मैनुअल कहीं पे है ऐसा कहीं पे नहीं है। बुबाई दा बोलो प्रशांत दा बुबाई दा प्रीति तुम्हारा माइक डाउन है माइक हाँ एकदम एकदम धीरे से हाँ तो बोलिए सर मेरा अभिनेता की मानसिक दुबईदा सुना इसका तुम्हारा कथा दीदी या सोमनाथ तुम्हारा माइक ऑफ करो एक तू इमोशनल नरिशमेंट कैसे मिलना चाहिए
नहीं नहीं सुनाई नहीं दिया, पूरा क्वेश्चन क्या है सर? वो बोलना चाह रहे हैं कि एक अभिनेता को मेंटल नरिशमेंट कैसे मिलेगा? मेंटल नरिशमेंट, इमोशनल जो पुष्टि, मानसिक जो मानसिक वृद्धि कैसे होगा? पुष्टि पुष्टि न्यूट्रिशन, हाँ न्यूट्रिशन सर। हाँ बोलो। इमोशनल नरिशमेंट, इमोशनल नरिशमेंट एक एक्टर को कैसे मिलेगा ये पूछना चाह रहे हैं। मैं थोड़ा कमजोर है अंग्रेजी में, थोड़ा आप बंगाली में बोलो। मानसिक पुष्टि, हाँ मानसिक प्रस्तुति, पुष्टि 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 पुष्टि, अच्छा ठीक है ठीक है। सबसे इम्पोर्टेंट है कि एक एक्टर को हर समय अपना जितने सारे रिसीवर है बॉडी में, जो पंच इंद्रिय हम बोलते हैं, ये पंच इंद्रियों को हर समय सेंसिटिव रखना है बाहर का सिग्नल को अट्रैक्ट करने के लिए और ढूंढना चाहिए। वो नॉर्मली वेट करता है, लेकिन वेट करने के लिए नहीं दो, देना नहीं है एक्टर को, ढूंढने के लिए उसको इस्तेमाल करना है। जैसे कि ढूंढने वाला आंखें और नॉर्मल आंखें ये अलग होता है। नॉर्मल आंखें जो भी मिलेगा वो देखेगा, लेकिन ढूंढने वाला सर्चिंग आई, कुछ घर में कुछ खो गया है उसको तुम ढूंढ रहे हो, तो कितना ध्यान से तुम देख रहे हो। ऐसे ही तुमको सारे दुनिया को हर समय देखना चाहिए, तब मेंटली तुम्हारे भीतर जो इमोशनल सेल भी है और विजुअल मेमोरी सेल है उसमें तुमको भर्ती करने के लिए कुछ माल मिलेगा। कहीं पे तुम देखोगे, सपोज जाते हो तो स्टेशन जाओ, स्टेशन में देखो कि कितने सारे इंटरेस्टिंग डिपार्चर है, कौन किसी को हंसी हंसी डिपार्चर में बाय बाय करता है, कोई किसी को रोके रोते रोते बाय बाय करता है, कभी किसी को हाथ मिलाते हुए बाय बाय करता है, कोई कुछ गिफ्ट दे के मिलाई कर बाय बाय करता है, कोई किसी को कुछ फूल दस्ता दे के भी बाय बाय करता है। इतने सारे बाय बाय में कितने सारे इमोशन जा रहा है, ये सबको देखना है, ये वैरायटी देखना है। अंदर में कुछ माल नहीं है तो उसको इस्तेमाल कैसे करोगे? सपोज तुमको अभी एक्टिंग करने के लिए देंगे कि चंद्रमा में महाकाश यात्री कैसा चलता है करके दिखाओ, तो तुम सपोज बाय चांस कोई डॉक्यूमेंट्री नहीं देखा, सपोज चंद्रमा में लैंडिंग करता हुआ किसी महाकाशचारी को, तो तुम कैसे उसका एक्टिंग कर सकते हो? मतलब तुम्हारे अंदर जो मेमोरी स्टिक है वो मेमोरी स्पेस में तुम्हारा वो फाइल स्टोर नहीं है, जो मेमोरी स्टोर में है उसी को तुम इस्तेमाल कर सकते हो। तुम 4 दिन पहले क्या खाए हो वो स्टोर नहीं है, बता नहीं सकते, लेकिन 1 साल पहले किसी का शादी में क्या आइटम हुआ था वो तुम्हारा स्टोर होता होगा, क्योंकि उस समय में तुमने झगड़ा किया था एक एक्स्ट्रा मटन लाने के लिए देने के लिए, तो तुमको याद है कि उसका आइटम था मटन, तो तुमने झगड़ा किया था। तो ऐसे ही तुमको बहुत सारे कुछ चीज अंदर लाने के लिए जितने सारे इंद्रिय है, सपोज छूते हो, बहुत सारे लोगों को छूओ, छूने के बाद देखो कि वो स्पर्श में कितना फर्क होता है। कभी तुमने देखो जो लोग काम कर्मी है, जो श्रमिक है, उनका हाथ को पकड़ के ऐसे ऐसे करो तो कितना देखो कठोर है, लेकिन कभी कोई दूसरा जो कभी काम में नहीं है उसको लेके तुम करोगे तो देखोगे कि वो नहीं है, मतलब वो उतना टेढ़ा नहीं है, वो ये हो गया है उसका, बहुत सॉफ्ट है। तो कभी बच्चों का हाथ पकड़ो, कभी युवक का हाथ पकड़ो, कभी महिला का हाथ पकड़ो, ये सब अलग अलग स्पर्श आएगा तुम्हारे हाथ में, तो वो स्पर्श में भी कुछ रिएक्शन भी आएगा। ऐसे ही जीवा जो इंद्रिय है, खाते हो, कुछ चीज देखने में टपकता है, कुछ चीज देखने में ऐसा लगता है, कभी कुछ खाते हो तो बहुत तीता लगता है, ऐसे जो चीज है वो जीवा का रिएक्शन है वो। तो इसीलिए फेशियल एक्सप्रेशन क्या होता है, ओनली बिकॉज ऑफ द सिग्नल ऑफ द टोंग।
तो ऐसे ही हमारे जितने सारे इंद्रिय हैं सबको खुला रखना और ढूंढता ढूंढता रखना। सब लोग खाना खाने के लिए जाएंगे, लेकिन तुम खाना खाओगे तो तुम खाना खाने में तुम एंजॉय करोगे हर एक मोमेंट को, और उसको दबा के देखोगे कि भाई कितना कितना है, क्या है उसमें, एक्चुअली कितना स्वाद है, ये स्वादिष्ट है, ये ना, ना स्वादिष्ट नहीं है, इसमें क्या क्या गिरता होगा, इसमें क्या क्या लहसुन ज्यादा हो गया या सरसों ज्यादा हो गया, क्या हुआ है उसमें। तो इसीलिए एक ढूंढने का चीज होना चाहिए। हर दिन तुम आते हो केपीआर, एक ही रास्ते में आ रहे हो, लेकिन एक ही रास्ते में हर दिन तुम ढूंढोगे तो अलग अलग चीज तुमको देखने को मिलेगा, अलग अलग घटना देखने को मिलेगा। चाहे एक समय कहीं पे खड़ा होते हो तो एक मच्छी क्या करता है वो भी देखने को मिलेगा, एक रिक्शा पुलर क्या करता है देखने को मिलेगा, कोई छोटा बच्चा क्या करता है देखने को मिलेगा, और किस घर में क्या क्या बाहर कपड़ा सुखाया है वो सुखाने के अंदर तुमको देखने को मिलेगा कि ये कितने कितने उनका इनकम सोर्स क्या होता होगा, वो उस वहां पे कितना महिला है कितना पुरुष है वो देखने को मिलेगा। तो ऐसे ढूंढते ढूंढना आंखें तुम्हारा चारों तरफ घूमना है, तो अक्टर खुद का मेंटल उसका डेवलपमेंट होगा। और योगा इज अ वेरी गुड एक्सरसाइज, ए वेरी गुड प्रैक्टिस टू कनेक्ट द हार्ट विद ब्रेन। मैं चौंक गया था जब मैं नाटक में पढ़ाई में दाखिल हुआ, तब देखा कि एक कंपल्सरी सब्जेक्ट है 25 मार्क का योगा। मैंने बोला योगा तो सब मुनि ऋषियों का काम है, वो तो सब धर्म भर्म वालों का काम है, इसको नाटक में कैसे क्यों घुसा दिया। उसके बाद उसका थ्योरी हमको पढ़ाया गया, एंड देयर वाज अ शॉर्ट क्वेश्चन टू आंसर इन द एग्जामिनेशन, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन एक्सरसाइज एंड योगा। उसमें यही फर्क था कि एक्सरसाइज इज मेंट फॉर मसल्स बॉडी एंड फिजिक्स, बट योगा इज टू कनेक्ट द माइंड द हार्ट विथ द बॉडी। तो इसीलिए बॉडी का पोस्चर जब लेते हो उस समय में कौन सा नर्व कौन सा जगह पे कैसा कैसा प्रेशर होता है, उसके लिए मानसिक स्थिति क्या होना चाहिए, क्या होता है, और उसके साथ ब्रीदिंग का क्या कनेक्शन है, ये सब मिला के तुमको एक दूसरा समृद्धि मिलता है, और दैट इज अ वेरी गुड हेल्पफुल आइटम फॉर एनी एक्टर, एंड दैट इज अ वेरी इंडियन स्टाइल ऑफ एक्टिंग ट्रेनिंग। सो इट इज एक्टिंग ट्रेनिंग इन फैक्ट, इट इज नॉट ओनली योगा, इट इज नॉट जस्ट पोस्चर्स, ये कोई गेस्चर्स का काम नहीं है, कोई सर दबा के ऊपर पैर कर लिया तो उसका योगा हो गया, बन ये वो एक्सरसाइज हुआ, योगा नहीं हुआ। कोई झट से कर देता है कुछ तो योगा नहीं है, इट इज एन एक्सरसाइज। देन कोई मुंह लेके आंठू के ऊपर लगा दिया झट से तो ये एक्सरसाइज हुआ, लेकिन इसको योगा के तरफ लेना है तो उसमें हार्ट, और इसमें हमको बताया गया था कि एक्सरसाइज में घाम निकलता है और योगा में घाम निकलना माइनस पॉइंट है, घाम निकलेगा नहीं। यू हैव टू गिव वेरी स्लोली ऑर्डर टू योर बॉडी टू कोप अप विथ यू टू हेल्प यू। सो दिस इज अ वेरी बिग डिफरेंस बिटवीन योगा एंड एक्सरसाइज। ঠিক আছে ভাই, যদিও আপনি বলেছেন যে সাংসারিক যে স্বার্থ চিন্তা, তোমারা মাইক তো গড়বড় হুয়া হ্যায়, হ্যাঁ উসকো নিকাল দো তো শায়দ আচ্ছা হোগা, স্যার ওরিজিনাল মাইক্রোফোন মে শায়দ জ্যাদা আচ্ছা লাগতা, সুনাই দে রে আবি, না না ইসমে গড়বড় হুয়া না, একদম নেই, लगाओ तो फिर से लगाओ माइक, लगाओ बोलो तो। हाँ बेटर, हाँ बेटर बेटर। মানে একটা সমস্যা আমাদের মধ্যে সব সময়ই হয়, মানে যখন আমরা দেখি যে কাজ করতে করতে যারা আমাদের বন্ধু ছিলেন বা যাদের জন্য আমরা ভাবছি যে এদের জন্যই আমরা কাজটা করছি, তো তারাই যখন আমাদের বিপক্ষে এসে দাঁড়ান বা বিরোধিতা করেন,
তখন একটা আমাদের ভয়ঙ্কর মানসিক যন্ত্রণা তৈরি হয়, একটা দুঃখ তো তৈরি হয়। এইটাকে ওভারকাম কি করে করতে পারি আমরা? মানে যেখানে ধরুন রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর বলছেন যে বিশ্ব সাথে যোগে যেথা বিহারও, সেইখানে যোগ তোমার সাথে আমারও, কিন্তু এই কথাটা তো মেনে নেওয়া বা নিজেকে চালনা করা খুব কঠিন একটা জায়গা, একটা ভয়ঙ্কর দুঃখবোধের জায়গা থেকে লিখছেন যিনি লিখতে পারেন, কিন্তু আমরা যারা নাট্যকর্মী প্রতিনিয়ত ঘাম ঝরিয়ে আমাদের কাজ করতে হচ্ছে, তখন আমাদের মধ্যে একটা যন্ত্রণা তৈরি হচ্ছে এবং হতাশা তৈরি হচ্ছে। এই হতাশা থেকে আমরা কি করে বেরোতে পারি? নেই, তোমারা যে কনফ্লিক্ট কা দো দো হতা হ্যায় না পার্টি, দ্যাট আর টু পার্টি। তো পহলা পার্টি সাপোজ তুম বোলতে হো, মতলব তোমারা গ্রুপ ইয়া তুম পার্সোনালি, এক পার্টি মে কোন হ্যায়? हमारा ग्रुप ग्रुप दूसरा पार्टी में कौन है? मैं ऑडियंस ऑडियंस और दूसरा कौन है? दूसरे पार्टी में कौन है? सेकंड सेकंड लेवल में किसके साथ तुम्हारा टेंशन होता है? साथियों के साथ। साथियों के साथ मतलब इसका मतलब है ग्रुप के अंदर? हाँ, तब तो अलग बात है। ग्रुप के अंदर नहीं, ग्रुप के अंदर भी होता है, ऐसा भी होता है जब ऑडियंस जो है ना वही जब विपक्ष में चला आता है नहीं तक... ऐसा है कि नाटक तो संघर्ष के अंदर ही होना ही है। संघर्ष को बिना तो नाटक आगे जाएगा नहीं। इसका दो स्तर होता है, एक इंटरनल होता है एक एक्सटर्नल होता है। जब इंटरनल प्रॉब्लम होता है तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि इंपॉर्टेंट जो होता है उसका कारण क्या है। हर समय रूट को ढूंढो पहले, और रूट जब जहां पे मिलता है ऑलवेज आस्क व्हाई, व्हाई दिस पर्सन इंसल्टेड मी, व्हाई दिस पर्सन इंसल्टेड मी। सपोज आएगा कि वो कोई पॉलिटिकल पार्टी का है, तो व्हाई दिस पर्सन इज अटैच टू दैट पॉलिटिकल पार्टी, ना उसका कोई बहन को नौकरी मिल गया है, सो व्हाई दैट दैट इज देयर इज अ नीड ऑफ दैट। ऐसे करके तुम्हारे भीतर एक पिक्चर आ गया कि ये इसीलिए हो रहा है। तो तुम कभी कभी दो चीज हो सकता है, एक चीज तुमको समाधान करने के लिए तुम्हारे हाथ में कुछ हो सकता है, नहीं तो फिर दूसरे के हाथ में छोड़ देना है या समय को छोड़ना है, समय इसको हील करेगा। बहुत सारे सब चीज तो हमारे हाथ में नहीं होता ना समाधान करने के लिए। और बहुत बड़ा एक्सरसाइज ये होता है, हर एक लीडर हो या कोई क्रिएटिव पर्सन हो, उसका टेंशन का रिलीफ के लिए बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि वो सबसे अच्छा जो चीज करने का मन होता है उसके अंदर रहे, चाहे जो भी हो। आई ऑल्सो प्ले समटाइम्स प्लेइंग कार्ड्स, मैं ताश भी खेलता हूं। सडनली कुछ भी नहीं, थोड़ा डिप्रेशन कुछ समय जा रहा है, कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, तो कभी देखता हूं कि तीन चार लोग हैं तो चलो ताश खेलेंगे आज, चलो कुछ खाना बनाएंगे आज, नहीं तो मैं कहीं पे दूर घूमने के लिए या कहीं पे नेचर के पास जाना चाहता हूं। ऐसा कुछ ब्रेक ले सकते हो टू टू न्यूट्रलाइज, नॉट टू गो अवे बट टू न्यूट्रलाइज। और टू फेस इट इज ऑलवेज, इसका सोशियोलॉजी बैकग्राउंड, इसका साइकोलॉजी बैकग्राउंड, उसका पॉलिटिकल बैकग्राउंड, ये सबको लेना है। तुम्हारे साथ सोमनाथ के साथ तुम्हारा सपोज झगड़ा हुआ, उसको कैसे डील करोगे? उसका फॉर्मूला शुभजीत के साथ नहीं होगा, वो फॉर्मूला में उस वहां पे कुछ काम नहीं करेगा, क्योंकि शुभजीत इंपोर्टेंस इन योर ग्रुप इज डिफरेंट एंड दैन सोमनाथ, दैन शिलादित्य, दैन राजश्री या प्रसाद, जो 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 लोग भी हैं सबके साथ अलग अलग लेवल का तुम्हारा कनेक्शन बनता है। और इन दोनों इन लोगों का भी भीतर है, लेकिन तुमको एक चीज को मानना पड़ेगा कि भाई ये एक ग्रुप है, तो छोटा छोटा ग्रुप तो नहीं हो गया, एक ग्रुप होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। डिस्कवर करो कि कहां पे बाई चांस हम इसीलिए क्या करते हैं ना, जब हमारा दो तीन महीने का भी ग्रुप चलता है, उसी ग्रुप में कौन एक
कोई एक के साथ ज्यादा समय बिताता है, चाहे वो पुरुष नारी हो या नारी नारी हो या पुरुष पुरुष हो, हम उसको टोकते हैं, बोलते हैं कि भैया उस समय तुम दूसरे के साथ भी मिलो, तुम दोनों एक जगह पे खाना खाते हो, एक साइड बाय साइड सोते हो, या कभी गप मारने के लिए स्नैक्स पकड़ के जाता है तो तुम दोनों ही बातें करते हो, ऐसा मत करो। एवरीबडी शुड गेट ए चांस हु आर यू। और ये समय जो जाता है ग्रुप में भी जब जाता है ना, एक दूसरे को कभी इतना गंभीर से कभी जानते नहीं है। हमारा बहुत दिन हो गया है, तुम भी ये काम कर सकते हो। जब हमारा 16 लोगों का टीम था ना, जब हम एकदम इकट्ठे सोते थे रहते थे, किसी का शादी नहीं हुआ था, हम एक एक्सरसाइज करते थे हर महीने एक बार, इसको बोलते थे प्रेस कॉन्फ्रेंस। एक गेम को क्या है, सब लोग गोल में रहेंगे, किसी एक को बीच में बैठना होगा और वो हो जाएगा वीआईपी। गोल में जितने सारे हैं वो हो जाएंगे सांबादिक। जैसे कि सांबादिक कुछ जो भी मन होता है वो पूछ लेते हैं ना, ये ग्रुप का वही अधिकार होगा कि कोई भी कुछ भी प्रश्न कर सकता है, कुछ भी, चाहे पर्सनल हो, चाहे प्राइवेट हो, चाहे ऑफिशियल हो, चाहे जो भी है, काम के लिए लेके भी हो, जो भी है। और वहां से वो वीआईपी को उत्तर देना है, और जो पूछेगा उस तरफ मुड़ के जाके देना है, तो घूरता रहेगा, कभी यहां से पूछना हो गया, उसके बाद वहां पे उस तरफ चला गया, तो वो दूसरा कोई पूछेगा तो उसको मुड़ के जाके उसको बोलना है, उसको रेस्पेक्ट देना है। और वहां पे जब वो गोल के अंदर जो बैठेगा, वो ये पहले माटी छू के शपथ करेगा कि मैं जो बोलूंगा सच बोलूंगा, झूठ नहीं बोलूंगा। हाँ, उसके पास एक ऑप्शन है जो एक बार या दो बार दिया जाएगा, जैसे लाइफलाइन बोलता है ना वो अमिताभ बच्चन, ऐसा लाइफलाइन एक है कि बोलेगा कि प्लीज स्किप दी क्वेश्चन, या नो, क्या बोलते हैं आजकल वीआईपी लोगों ने, नो रेस्ट, नो कमेंट्स। नो कमेंट, नो कमेंट, करेक्ट, थैंक यू, नो कमेंट, इतना ही बोल सकता है, लेकिन वो एक बार या दो बार। ऐसा भी हुआ है किसी ने पूछ लिया, हम जानते हैं कि तुम किसी को प्यार करते हो, उसका नाम थोड़ा बताओगे, तो एम्बरेसिंग हो गया, यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं और उसको बोलने का मन नहीं है, तो उस समय एक बार बोल सकता है कि नो कमेंट, लेकिन घूम के फिर से वो आ गया, फिर से दोबारा दूसरा कोई सांबादिक बोल दिया कि हमको लगता है कि आप एक किसी के साथ आप शाम में या सुबह बार बार लंबा समय बात करते हैं या रात 12 बजे बात करते हैं, उसका नाम बता सकते हो, तो तब वो नो कमेंट बोल नहीं सकता, वो सच बोलना पड़ेगा बाई चांस। और लेकिन सांबादिक के लिए एक नियम है कि वो ऐसा कुछ भी प्रश्न नहीं करेगा जो किसी को अपमानित लगने के लिए ही हो। तो किसी को मतलब जानबूझ के कुछ हैरान करने के लिए प्रश्न नहीं करेंगे, हम किसी को डिस्कवर करने के लिए प्रश्न करेंगे, एक इंटरव्यू जैसा। इसको वीआईपी मान के उसको, जो भी एज में कम हो, एज में बड़े हो, जो भी है, उसको वीआईपी मानेंगे, उसको रेस्पेक्ट देंगे और उसी रेस्पेक्ट के तौर पर उसको बात करेंगे। ये हम करते थे और उसमें बहुत फायदा हुआ, ये जो संतुलन के लिए एक ग्रुप बनाने के लिए बहुत फायदा हुआ, क्योंकि उसी में ही प्रश्न किया गया कि तुम उसके साथ ज्यादा क्यों मिलते हो, उसका तीन खराब गुण क्या है बोलो, और किसी के बारे में उसका खराब गुण तीन बोल नहीं सकता, इसका मतलब है कि वो उसको जानता नहीं है ठीक से, कोई सुपरफिशियली जान के ही दोस्त बन गया है। ठीक है, হ্যাঁ, রাজশ্রী কিছু কোশ্চেন আছে? রাজশ্রী তাই
खत्म नहीं हुआ है प्रश्न? और भी है? कितना बजे तक चलेगा? मुझे बाहर जाना था। हाँ बोलो। ताताई म्यूट म्यूट टा खोल ताताई। ताताई म्यूट टा खोल। सॉरी सॉरी। मोबाइल था। क्या तो बोल रहा है? सर। बोलो। हाँ सर, ये जो लास्ट दो साल जो एक लॉकडाउन जैसे भयानक परिस्थिति हम लोगों ने देखा है, तो इसके सब कुछ ऑनलाइन में चला गया, पढ़ाई लिखाई बहुत कुछ ऑनलाइन में हो रहा है। ये ऑनलाइन मीडियम अभी एसेंशियल बन चुका है हम लोगों का जिंदगी में। इसका असर आपके हिसाब से थिएटर में कैसे पड़ा और थिएटर कैसे जूझेगा ये ऑनलाइन मीडियम के जो आकर्षण है इससे? अभी तो ऑनलाइन जो आया है उसका दो चीज का प्रभाव थिएटर के ऊपर आया है। पहला ये आया है कि कुछ लोग इल्यूजन में रहे विदाउट डिफरेंशिएटिंग कि सिनेमा क्या है और नाटक क्या है। नाटक जब ऑनलाइन में आता है तब ये टू डायमेंशन हो गया। अभी टू डायमेंशन इज अ डिफरेंट लैंग्वेज, फॉर दैट लैंग्वेज दर इज अनदर नेम कॉल्ड सिनेमा। तो सिनेमा का जब कैमरा के अंदर आना है तो कैमरा का स्कोप क्या है, क्या नहीं है, क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता है, इसको लेके बहुत सारे एक्सपेरिमेंटेशन हो चुका है सारे पृथ्वी में। और उसके सामने हम हमारे नाटक को एक दो कैमरा में जैसे भी हो करके शूटिंग करके भी हो, या तीन कैमरा लेके टेलीविजन का जैसे कट टू कट लेना है जैसे करने के बाद हम छोड़ देंगे टू डायमेंशन में, तो उसका जो मान्यता है नाटक किसको बोलते हैं? नाटक होगा मंच में, दर्शक दिखेगा और नाटक लोग जानेंगे कि हम कौन सा दर्शक के लिए कितने समय के लिए कर रहे हैं, और इस काम के लिए दर्शक समय निकाल के बैठेगा और तब हमारा रेस्पेक्ट दर्शक के ऊपर आएगा कि उन्होंने बहुत सारे काम चीज इतने सारे लोग बंद करके हमारे लिए आए, और उसके बाद उनका रिएक्शन मिलेगा, कभी हंसी आएगा, कभी कुछ ना कुछ आएगा रिएक्शन, वो मिलेगा। जब ये कम्युनिकेशन कंप्लीट होता है तब बनता है कि ये नाटक है। लेकिन अभी ऑनलाइन में तुम करोगे तुमको पता नहीं कौन ऑडियंस है, तुमको पता नहीं वो कब दिखता है, और तुमने और भी उसको दे दिया स्वेच्छाचारिता हो गया जैसा कि उन्होंने कभी सोता है तो देख लेगा, कभी पायखाना में बैठता है तो भी देख लेगा, कभी बस में जाता है एक हाथ ऐसा करता है दूसरे हाथ में देख लेगा, दूसरे का मुट्ठी में डांस करना जैसा हो गया, दूसरे के हाथ में नाचना जैसा हो गया। इतना इजीली अवेलेबल होना नहीं चाहिए नाटक को। और दूसरा लेकिन इसका अलग एक पॉजिटिविटी भी है कि अभी एक मौका मिला जो नाटक तुमने कभी देखना असंभव है। एंटन चेखव अभी क्या कर रहे हैं, जो मॉस्को आर्ट थिएटर अभी क्या कर रहा है, अभी इंग्लैंड में क्या हो रहा है, अभी भुवनेश्वर में क्या हो रहा है। भुवनेश्वर में तो तुम आ सकते हो लेकिन सपोज केरला में क्या हो रहा है, ये सब जो कहां कहां जहां जहां हम कभी जा ही नहीं सकते, वो नाटक देख ही नहीं सकते, ऐसा नाटक का डॉक्यूमेंटेशन किसी के पास है या वो नाटक चलता है तो हमको देखने को मिलता है, ये एक मौका आया। इसीलिए हम फेस्टिवल ऑफ थिएटर जो करते हैं ऑनलाइन फेस्टिवल, उसको हम विरोध करते हैं क्योंकि अभी वो जिंदा है, अभी वो जिंदा लोगों के लिए काम कर सकते हैं, अभी से क्यों मरना पसंद करते हैं, क्यों छवि होना चाहते हैं, ये तो छवि होना जैसा हो गया, अभी क्यों छवि हो जाएंगे, उसको रखो, 20 साल के बाद उसको छोड़ोगे, क्या है प्रॉब्लम, क्या है, डॉक्यूमेंटेशन का बात है। और ज्यादा लोग देखने का जो संभावना के लिए करते हैं
तो जो लोग ऑनलाइन में देखते हैं और जो लोग आंखों में देखते हैं, ये दोनों लोग समान नहीं है। जो सामने बैठा है वो खुद का जीवन का समय दे के बैठा है, वो अपना खर्चे से वहां आके बैठा है, कभी टिकट खरीद करके बैठा है, इसीलिए वो जिंदा दिखता है। वो जिंदगी से जिंदगी के साथ जुड़ाव और एक जिंदगी का छवि के साथ दूसरा की जिंदगी का अपने हिसाब का जिंदगी का कुछ ना कुछ बिना सोचे बाय चांस। ऐसा भी हो सकता है कि 1.5 घंटे का नाटक है तो आधा घंटा अभी देख लेता हूं और शाम को देखूंगा दूसरा आधा घंटा, ऐसा भी करने का जो मौका होता है, ये समान नहीं हो सकता, ये दोनों अलग है। तो इसका प्रभाव थिएटर के ऊपर यही हुआ है। लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगता है कि अभी थिएटर के पीछे जो लोग काम करते हैं, जिनके भीतर कभी संबंध नहीं होता है, अभी पीछे के लोगों के भीतर संबंध बढ़ा है। अभी 3 दिन पहले चंडीगढ़ का एक ग्रुप हमारे साथ इंटरव्यू किया लास्ट वीक में, हमने कभी नहीं सोचा था कि चंडीगढ़ के 15 लोग हमको सुन सकते हैं। और ये कौन किया? एक थिएटर डायरेक्टर ने किया है, थिएटर ग्रुप ने किया है। जो लोग नाटक के पर्दे के पीछे जो काम करते थे, अभी उन लोगों के भीतर संबंध बढ़ने का ये एक मौका दिया, ये अड्डा मारने का मौका दिया। जैसे टेलीफोन में हम बात करके भी थोड़ा नजदीक लगता है, तो ये अभी खुद को देखने को मिलता है कि हाँ अभी कृति ऐसा दिखता है, कि मेरा बाल ऐसा हो गया है, ये सब दिखने को मिलता है और उसके साथ ही हम बातचीत कर सकते हैं। तो इसीलिए ये एक इंटरेस्टिंग प्रभाव है थिएटर के ऊपर, कि थिएटर में बहुत सारे वेबिनार होता है, सेमिनार होता है, कुछ क्लासेस भी होता है, थियोरिटिकल क्लासेस भी होता है, लेकिन मैं नहीं मानता हूं कि कोई प्रैक्टिकल क्लास इस माध्यम से किया जाए, मैं विरोध करता हूं, वो अच्छा नहीं लगता, ये जीवंत माध्यम है। सर, दिस इज द सेकेंड लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस इवनिंग। जो फ्यूचर आप बोल रहे थे ना, वो फ्यूचर के बारे में सर, आपका थिएटर का फ्यूचर क्या सोच रहे हैं? थिएटर के लिए फ्यूचर क्या सोच रहे हैं? क्या होगा आपका थिएटर का फ्यूचर? अब इसके बाद नमस्कार होगा ना? अच्छा नहीं सर, सेकंड लास्ट चाहिए सर, सेकंड क्वेश्चन है सर। हाँ सर, उसके बाद फिर लास्ट भी है। अच्छा हाँ सर, मेरे मेरा खुद का क्वेश्चन है सर। अच्छा जी, मेरे ग्रुप ग्रुप की तरफ से। ठीक है चलो। नहीं, ऐसा है कि फ्यूचर के बारे में मैं ऐसा सोचता हूं कि इस फिजिक्स, ये मेरा जीवन, मेरा शरीर इसको कितना लेके जाएगा, इसको माइनस करता हूं। मैं हर समय ज्यादा लंबा सोचता हूं, जैसे कि धीरे धीरे भी ऑर्गेनिकली हमने बढ़ते बढ़ते यहां तक आए। अभी यहां से आगे जाने के लिए हमारे पीछे कौन है, कौन कर सकता है, इसके ऊपर निर्भर करता है। और ये मैं मानता हूं कि सपोज शांतिनिकेतन बनाए रविन्द्र ठाकुर ने, इन्होंने जो जो विश्वास के साथ बनाए थे, उसका कोई भी एक विश्वास अभी शायद उसमें प्रैक्टिस नहीं होता है। मैंने सुना है कि उन्होंने बहुत विरोध करते थे, अच्छा नहीं लगता था कोई वाल बने, कोई प्रेमिसेस का वाल बने, ये नहीं चाहते थे। लेकिन हर अभी वहां पे वाल ही वाल है, कैंपस ही कैंपस अलग हो गया है। और दूसरा, इन्होंने बोल रहे थे कि भाई पेड़ के नीचे ही पढ़ाई होना चाहिए, अभी क्लासरूम बन गया है। तो ये जो चीज है, ऐसा बहुत चीज, गांधी साबरमती आश्रम बनाए थे, वहां पे जो जो चलता है, जिस ढंग से चलता है, शायद गांधी के हिसाब से भी कुछ माइनस होता होगा। जैसे कि रविन्द्र ठाकुर ने जो सोचे हैं, अभी वो नहीं चल रहा है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या रविन्द्र ठाकुर दोषी है? इन्होंने क्यों बनाया सब शांतिनिकेतन, इसको हम दोष मानेंगे? नहीं, हमारे जीवन का एक लिमिटेड टाइम होता है, उसमें हमने फिजिकली कुछ किया है। नाट्यग्राम एक फिजिकल स्ट्रक्चर है, लेकिन हमारा जो मानसिक स्ट्रक्चर है, जिसको बहुत सारे लोग विश्वास करते हैं, प्यार करते हैं, चाहे वो प्रैक्टिस में करें ना करें, कोई सोचता है कि नहीं मैं सार का ओनली दाढ़ी ही ले लूंगा और कुछ नहीं चाहिए, कोई सोचता है नहीं मैं उनका पंजाबी ही पहनूंगा और कुछ नहीं चाहिए, कोई बोलूंगा कि बोलेंगे कि नहीं, सार का जो ये फिलोसॉफी है कि हम
पहले पूजा करेंगे उसके बाद नाटक शुरुआत करेंगे, ठीक है। कोई बोल रहा है कि नहीं नहीं ये ऐसा कुछ छोटा मोटा कुछ भी इन्फ्लुएंस कहीं पे लग गया तो मैं मेरा चीज बिखर के बच के रहा है, मैं सोचूंगा। और कोई सोचेगा, सपोज ऋतुपर्णा सोचा है कि नहीं आप जैसे किया है पहले से, मैं भी कोई एक एक अकेले जगह में मैं एक जगह अपना खुद का कुछ करूं, बोल के अमिता परिचय के नाम पे अपना जगह पे अमिता में अपना चारों तरफ दूसरा एग्रीकल्चरल लैंड के अंदर भी वो एक स्टूडियो थिएटर जैसा कुछ बनाना शुरू किया। ऐसा बहुत सारे कुछ हो सकता है, कोई अपना ढंग से मॉडिफाई करके अडॉप्ट करना चाहिए, क्योंकि हमारे जीवन का हमारे चारों तरफ का जो रियलिटी है उसको लेके हमने नाट्यग्राम सोचा। और उस समय में आज के समय में वो सपोज बाई चांस कल देखेंगे कि नहीं नाट्यग्राम इज नॉट रिलेवेंट टूडे, तो नाट्यग्राम डूब जाएगा, बंद हो जाएगा, इसमें क्या है। लेकिन उनका जो उसका जो अंदर जो मानसिकता है जिसको विश्वास करके हमने इतना दिन तक लाए हैं, वो विश्वास दूसरे के हाथ में आए, दूसरे प्रैक्टिस करें, कोई ना कोई दूसरे जगह पे प्रैक्टिस करें, तो हम जिंदा रह जाएंगे। और हमारा डायरेक्टली फिजिकल फ्यूचर के बारे में पूछ रहे हो तो मुझे लगता है कि मैं आई विल ड्रीम नाट्यग्राम आज ए यूनिवर्सिटी ऑफ पीपल्स थिएटर अगले 25 साल में। अगले 25 साल में सपोज 2000 अभी 20 चल रहा है, 2045 में वो सामने राष्ट्रपति आएगा, बोलेगा मैं तुम्हारा जो पुरस्कार देने वाला व्यक्ति मैं बनूंगा, वो खुद बोलेगा हमको हमको इनविटेशन देने के लिए वहां से आएगा इन्फॉर्मेशन। ये मेरा टारगेट हो सकता है, ये मेरा टारगेट भी हो सकता है कि वो जगह पे हमने ऐसा जगह बनाएंगे कि सारे दुनिया का जितने बड़े बड़े आर्टिस्ट लोग हों जो भी हैं कोई आएगा इधर रहेगा, और यहाँ पे कल्चरल एक्सचेंज सेंटर बनेगा कि हम कल्चरल टूरिज्म जैसा कुछ चीज़ को हम प्रमोट करेंगे, सो दैट वी कैन बी अ सेंटर फॉर कनेक्टिंग विलेज टू द वर्ल्ड, पूरा पृथ्वी का कोई भी लोगों को हम इनवाइट कर सकते हैं कि भाई हमारे पास सोने के लिए जगह है, खाने के लिए पैसा दे दो, और यहाँ हमारा जो जीवन है उसको थोड़ा एक्सपीरियंस करो, तुम गांव देखो, आके तुम ओनली बड़ा बड़ा चौड़ा चौड़ा रास्ते में घूम के पूरी कोणार्क और भुवनेश्वर देख के मत जाओ, गांव को जाओ, गांव देखो, गांव का नाटक देखो, गांव का डांस देखो, गांव का कठपुतलिया डांस देखो, गांव का जंगल देखो, गांव में कैसे करते हैं हमारे धान धान कैसे होता है वो देखो, धान का जो जहाँ पे इकट्ठे करके इकट्ठे उसको देखो, वो सब देखो, गांव में कैसे चलता है, चाय पान दुकान में भी कैसे अड्डा मारते हैं उसको देखो, हम ये सोचते हैं। तो इसीलिए ये दो चीज आगे है। और भी चीज ये है कि अभी जो यंग लड़का लड़कियां ये सब मोबाइल के लिए भी हो सिनेमा देख के पूरा फंस गए हैं टू डायमेंशन के अंदर, तो हम उनको टू डायमेंशन का क्या प्लस पॉइंट है क्या माइनस पॉइंट है और थिएटर का क्या प्लस पॉइंट है माइनस पॉइंट है उनके हिसाब से, ये दोनों को आमने सामना करने के लिए सिनेमा एंड थिएटर का कोर्स लगाएंगे और उसके ऊपर डिप्लोमा कोर्स करेंगे, बोलेंगे भाई आ जाओ नाटक करो, नाटक के बाद उसी को ही सिनेमा करेंगे, उस सिनेमा में भी काम करो और देखो दोनों में क्या फर्क है, उसका प्लस पॉइंट क्या है, उसका प्लस पॉइंट क्या है। तो ऐसे करते करते शायद मैं जैसे सोच के आया था कि मैं सिनेमा हीरो बनूंगा, लेकिन मैं तो बन गया नाटक वाला जो गांव में घूमता है, कहां सिनेमा वाला बनना था कहां आ गया, दो दो सिनेमा में एक्टिंग कर चुका था, अभी दो दो सिनेमा में असिस्टेंट डायरेक्टर बन चुका था, पूरा सिनेमा इंडस्ट्री छोड़ दिया और दो दो टॉप डायरेक्टर के पास भी काम करता था एंड मुंबई के साथ पूरा कनेक्शन बन चुका था, रामेश्वरी जो फिल्म हीरोइन है वो बोल रहे थे कि आ जाओ मेरे घर में रुक जाओ, तुम जो भी खाना खाने मैं दे दूंगा, लेकिन तुम इधर आ जाओ, तुम्हारा इधर काम नहीं है, तुम्हारा गुण यहाँ पे नहीं पहचानेंगे, ऐसे बोले थे। सो आई कुड हैव जंप टू मुंबई ऑल्सो, लेकिन ये सब छोड़ के मैं अभी गाँव गाँव घूमता हूँ, इसमें क्या मिलता है। तो ये जो मिलने का जो अपना खुद का आविष्कार है ये इंडिविजुअल के ऊपर डिपेंड करता है। तो अभी के जो यंगस्टर्स है ना उनको समझाना चाहिए कि भाई एक जाल में फंसो मत, वो क्या है सिनेमा में क्या खराबी है क्या अच्छाई है, और सबके पास गुण है,
वो सिनेमा कर सकते हैं, लेकिन पहले से तुम आगे जा सकते हो, सिनेमा इज ए पीएचडी डिग्री, सोचो कि भाई ये सब काम करने के बाद वहां पे जाएंगे। सिनेमा का भी माइनस भी है, सिनेमा का भी प्लस भी है, और बहुत ज्यादा लोग देखेंगे ये माने नहीं रखता। बहुत लोग देखते देखते ही, और जितने सारे लोग भी हैं भी सिनेमा स्टार हो, ये सब इकोनॉमिक के साथ जुड़े हैं, इसीलिए उनको ज्यादा मतलब मान्यता मिलता है। लेकिन वो लोग भी बहुत समय बोलते भी हैं कि हम नाटक को अभी भी याद करके बहुत मन के अंदर भी रोते भी हैं। ठीक है, चलो और बस ये लास्ट क्वेश्चन है पूरा केपीआर की तरफ से, केपीआर फैमिली की तरफ से। हम लोग जो 7 लोग यहाँ पे हैं सर, ये छोड़ के झुमा जी है, प्रियंका है, बासुरीदा है, सुदीप बासुरीदा है, श्रेया, सब लोग जो है, सबका क्वेश्चन है आपसे हम लोग कब मिलेंगे, कितना जल्दी मिल सकते हैं आप, कितना जल्दी आ सकते हैं केपीआर में सर? कब मिलेंगे? नहीं, मिलने का जब मन करेगा हम जा सकते हैं, ऐसा कुछ ये नहीं है, लेकिन अभी हम थोड़ा दुविधा में हैं, अभी हम थोड़ा कंफ्यूजन में हैं। पहला चीज ये है कि मेरा अभी अनसर्टनिटी हो गया है कि फ्यूचर प्लानिंग हमारा कंक्रीट नहीं है, और मेरा पर्सनल व्यक्तिगत बहुत बड़ा एक इम्पोर्टेंट माइनस पॉइंट है कि मैं कभी 2 नाव में पैर रखने वाला नहीं हूं। मतलब मुझे कोई ना कोई किनारा चाहिए, इधर किनारा हो ना हो, मैं डूब जाना है तो डूब जाने दो, उठ जाना है तो उठ जाने दो, लेकिन मुझे किनारा चाहिए, कोई ना कोई एक एंड चाहिए। सपोज कोई एप्लीकेशन गया है, मुझे उत्तर चाहिए कि भाई एप्लीकेशन ग्रांट होगा या नहीं होगा, और ये मुझे अच्छा नहीं लगता कि हो सकता है नहीं भी हो सकता है, ये दुविधा में मैं कभी जाता नहीं हूं। तो इसीलिए मैं अभी जो चल रहा है कोरोना के वजह से, यही मेरा डेवलप हुआ है, कल मेरा कैसे जाएगा मुझे मुझे स्थिरता नहीं होता है, इसीलिए मुझे डर लगता है किसी को प्रोमिज करने के लिए कि हाँ मैं 19 तारीख को तुम्हारे वेबिनार में बैठूंगा, ये बोलने से पहले मैं 10 बार सोचता हूँ। आज देखो क्या हुआ, अभी तुमको बोल दिया मैंने बात कर दिया यहाँ पे देने के लिए, 20 तारीख डेडलाइन है नाट्य चेतना का एक एप्लीकेशन, कल्चर डिपार्टमेंट उड़ीसा का एक निकला था एडवर्टाइजमेंट, हमने भूल चुके थे कि एक एप्लीकेशन देना है, डेडलाइन है कल, और उसमें वो कोर्ट का पेपर चाहिए उनको, बैंक का ऑथराइजेशन लेटर भी चाहिए उनको, ये सब संगीत नाटक एकेडमी और मिनिस्ट्री का दोनों का मिला के इन्होंने 3रा फॉर्म निकाले हैं, और ये उड़िया में निकाले हैं। लास्ट टाइम मुझे पता नहीं था, लास्ट टाइम ये उड़िया वाले इंग्लिश में कोई लेके गया था तो उनको रिजेक्ट कर दिया, तो उसमें उड़िया फिर से टाइप करके उसको फिलअप करना है। तो ये मेरा पूरा सरदर्द हो गया है, कल से मैं बैठा हूँ उसके पीछे भागते भागते, अभी बेबी को बुलाया हूँ, और ये जब आया तो उसको बोला है कि कल तुम्हारा जो सुबह जाने का था टिकट हुआ है अनुगुल जाने का ट्रेन टिकट, उसको कैंसिल करो तो हमारा एप्लीकेशन जाएगा, नहीं तो नहीं जा पाएगा। तो इसीलिए ये मतलब ये द्वंद में चलता है हर समय, मेरा ये बोलना था, लेकिन मेरा बहुत मतलब अंदर ही हर समय एक खोज रहता है कि मैं दूसरे लोगों के साथ मिलूं, हमारे दोस्त लोगों के साथ बात करूं, क्योंकि आई एम ए वेरी मच ए ग्रुप पर्सन, आई एम नॉट ए इंडिविजुअल, मैं उसको विश्वास करता हूं। तो इसीलिए मैं जब बातें किया तो तुमने जब 19 बोला तो मुझे अच्छा लगा, मैंने बोला ठीक है, नहीं तो फिर और बहुत दिन आगे चला जाता, क्योंकि तुम्हारा सर, काम है और हमारा भी काम है। चलो, तुम्हारा रिहर्सल नहीं है क्या? आज रिहर्सल नहीं देखा है, लेकिन जो है कि हम लोगों का केपीआर का एक जो नेशनल फेस्टिवल आने वाला है, आज से पहले ऐसा कोई फेस्टिवल नहीं था जो आपके बिना हम मनाए थे, तो आपको तो आना पड़ेगा। तारीख क्या बोलो तुम पहले? 12 से 16 12 तारीख 12 दिसंबर 12 से 16 अच्छा। नहीं, एक हाँ बोलो। नहीं, आप बोलिए।
नहीं, मैं देखता हूँ, मेरा मन है जाने का उसी समय। वहां पे मैं, मुझे गुवाहाटी जाने का भी मन है उसी के आसपास, तो मैं देखता हूँ। सपोज बाय चांस गुवाहाटी कलकत्ता दोनों मिला के आके जल्दी से वापस आना है, क्योंकि हमारा नाटक ही कुछ भी नहीं हुआ है ना, नहीं तो हमारा नाटक रुक जाएगा पूरा नहीं तो इस साल का गड़बड़ हो जाए, बंद कर देंगे, ऐसा होता है। भाई सुमित कुछ बोलेंगे? सुमित अभी एक सामने आओ। सुमित কোথায় গেল? তা ও পুরো টেকনিক্যাল ব্যাপারটা সামলায়, তো ও কখনো সামনে আসতে চায় না। পতা নেই ইসকে ডর লাগতা হ্যায় ক্যা ক্যা হোতা হ্যায়। শর্মাতা হ্যায় সোমনাথ তো ঘুমতা হ্যায়, ও তো ব্যাটটা নেই হ্যায়। মুঝে প্রশ্ন কর দিয়া উসকে বাদ ये देखने को मिलती है। क्या सामने होता तो उसका कान पकड़ता मैं। नहीं नहीं अरे सामने वाड़े उठ अच्छा तो जियो रो समस्या अच्छी से दरजा बंद करी की सब सब काम चली थी से खाली ए ए ए करी की से तो डिस्टर्ब कर दी ना। डिस्टर्ब कहीं था तो पार्टिसिपेंट कर दो, डिस्टर्ब कहीं करी वो। हाँ पूरा गड़बड़ करी तो पार्टिसिपेंट नहीं जीवा, पूरा पूरा वेब ना, तो पूरा वेब ना नहीं जीवा। আর কারোর কিছু জিজ্ঞাসা করার আছে স্যারের কাছে? রুবাইদা, রাজর্ষী? না আমার না কি নাও হ্যাঁ কি আসলে স্যার অনেক বল না অ্যাকচুয়ালি सर के बहुत दिन पर देख लाम, तो बहुत दिनों के बाद सर सबको देखा, ये अच्छा लग रहा था। इसके फेवर में हो या इसके अगेंस्ट में हो बोलो? अभी दो पार्टी हो गए हैं। नहीं मुझे सर बहुत मजा आ रहा है। हाँ वो तीन तीन अच्छा लग रहा है। तुमने सपोर्ट में हो या अपोज में हो? सपोर्ट में हो सर, सपोर्ट में। ज्यादा खर्चा भी होता है, समय भी खर्चा होता है। मैंने नहीं तीन तीन नहीं, तीन तीन का प्रोफेसर कैलकुलस है, ऐसे लंबा दाढ़ी होता है, ऐसा बाल लास्ट टाइम से ऐसे ही लग रहा है। उसके अंदर अभी जंगल में बाघ आने वाला है, दो बाघ निकाले हैं हम। भाई हम लोग यहाँ पे खत्म करते हैं आज का ये कथक परफॉर्मिंग रेपर्टरी के सबके तरफ से आपको फिर से प्रणाम भाई, और फेस्टिवल में आना होगा। थैंक यू वेरी मच, डू वेल, चलो बाय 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 बाय। भूख लगता है, अभी वहां होता तो तुमको अभी भगाते जाओ, कुछ लेके आओ, मुड़ी मुड़ी कुछ भी। कितना समय लगेगा और पहुंचने? चलो बाय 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 बाय। भूख लगता है, अभी वहां होता तो तुमको अभी भगाते जाओ, कुछ लेके आओ, मुड़ी मुड़ी कुछ भी। कितना समय लगेगा और पहुंचने? चलो बाय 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 बाय। भूख लगता है, अभी वहां होता